الحمد لله الحمد لله الحنان المنان الذي خلق الإنسان وعلمه البيان والصلاة والسلام على رسوله سيد الإنس والجان وعلى آله وأصحابه ذوي الخير والإحسان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المختار الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ واصحابہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ دائمۃ سرمدا ابدا۔ عزیزان گرامی وقار، آج کی یہ محفل پاک نہایت ہی مقدس و متبرک ہے۔ ہم سب سنیوں کے لیے آج کی یہ شب لیلۃ القدر سے افضل مانی جاتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت جس شب میں ہوئی، اس شب کی ہی برکت سے ساری شب اور سارے دن ملے۔ اگر یہ شب نہ ہوتی تو نہ ہمیں لیلۃ القدر کا پتہ چلتا، نہ شب برات، نہ شب معراج کا۔ جو کچھ بھی ملا وہ اس شب کی برکت سے کہ اس شب میں میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہوئے۔ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی اور جان ہے تو جہان۔ عزیزان گرامی وقار، اللہ عز و جل کا یہ بڑا کرم و احسان کہ اس نے اپنے محبوب کو ہمارے درمیان پیدا فرمایا اور ہمیں ان کا امتی بنایا۔ جس نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہونے کے لیے پچھلے انبیاء دعا کرتے تھے کہ کاش ہمیں آخری نبی کی امت میں پیدا کیا جاتا۔ اے مسلمانوں، فخر کرو اپنی اس سعادت پر کہ بن مانگے اللہ نے تمہیں اپنے حبیب کی امت میں بنایا، بغیر تمہارے مانگے ہوئے اللہ نے تمہیں اس آخری رسول کی امت وسط میں پیدا کیا۔ اور سب سے بڑا اللہ رب العزت کا اس پر فضل یہ ہے کہ امت میں بنایا۔ امت دو طرح کی ہے، امت دعوت اور امت اجابت۔ کفار و مشرکین، یہود و نصارہ، وہ بھی حضور کی امت میں ہیں، لیکن مومنین مسلمین یہ بھی حضور کی امت میں ہیں۔ ہمیں امت اجابت کہا جاتا ہے، وہ امت دعوت ہیں۔ یہ بھی کروڑا شکر ہے مولا کا کہ ہمیں امت اجابت میں بنایا، حضور کی امت میں بنایا، حضور کا کلمہ پڑھنے والوں میں بنایا۔ اور اس پر بھی رب ذوالجلال کا فضل و احسان یہ ہے کہ امت اجابت میں بھی ہزاروں فرقے ہو گئے، ہزاروں فرقے آ گئے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو رسول تو مانتے رہے لیکن الگ الگ عیب اور الگ الگ نقص نکالتے رہے، گویا کہ کئی شاخیں نکلیں۔ اس پر بھی میرے مولا کا بڑا فضل و کرم و احسان ہے کہ ہمیں اس امت کی، آخری امت کے، امت اجابت نے اس جماعت میں پیدا کیا جو صحابہ اور رسول پاک کی سنت پر قائم ہے، جس کو اپنی زمانہ اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے۔ اور اس پر بھی رب ذوالجلال کا بڑا فضل و احسان یہ ہے کہ اہل سنت و جماعت میں بھی ہمیں ایک ایسے عاشق رسول کا تابع و فرما بردار بنایا جس نے ہمیں، ہمارے دلوں میں عشق مصطفیٰ کی شمع روشن کی اور ایسا جام پلایا کہ ہر در و دیوار سے یہ آواز بھی آنے لگی، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام۔ میرے عزیزوں، اللہ تعالیٰ کا کرم و احسان ہی تو ہے کہ اس نے اپنے حبیب پاک کے چاہنے والوں میں بنایا، حضور کی میلاد منانے والوں میں بنایا، حضور پاک کا تذکرہ سن کر خوش ہونے والوں میں بنایا،
हुजूर का नाम सुन करके अंगूठे चूमने वालों में बनाया, अपनी हाजतों के लिए रसूल का वसीला लेने वालों में बनाया, बैठते उठते हुजूर को मदद के लिए पुकारने वालों में बनाया, और अपना सब कुछ गुंबद खजरा कहने वालों में हमें बनाया। और उस पर भी अल्लाह का बड़ा एहसान ये है कि हजारों लाखों जमातें होने के बावजूद अजमत रिसालत पर हमला किसी ने किया तो उसके दिफा में खड़े होने वाली जमात ने हमें बनाया। ये अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह जिसे चाहता है वो अपने फजल से नवाजता है, और अपने हबीब पाक के कुर्ब में जिसे चाहता है मुंतखब फरमाता है। अजीजा निगरामी वकार, आज बड़ी रात है और 12वीं शब है, और रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत की घड़ियां एक जमाने में, यही तो वो वक्त था जब सारी कायनात इंतजार में थी कि वो हबीब किबरिया इस दुनिया में तशरीफ लाने वाले हैं। हूरों मलक जिन्नों बशर सारे लोग, सारी अशिया कायनात की उस हबीब बारी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वुलूद मसूद के इंतजार में थी। और उस घड़ी को आलम इस्लाम में आज हर जगह ईद के तौर पर मनाया जाता है, लेकिन बाज लोगों को इसकी तकलीफ है, बाज लोगों को तकलीफ है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मीलाद का जब भी महीना आता है कुछ बरसाती कीड़े बाहर निकल आते हैं, और अब तो सोशल मीडिया का जमाना है, गंद फैलाते हैं बहुत ज़्यादा, इधर उधर गंद फैला करके ये बात बाउल कराने की कोशिश करते हैं। मियाँ वो सहाबी बताएं जिसने सबसे पहले मीलाद मनाई, वो सहाबी का नाम बताएं जिसने सबसे पहले जुलूस निकाला। सुन्नियों को वसवसे में डालने के लिए इस तरह की बातें लाते हैं। इनसे कोई ये नहीं पूछता कि उस सहाबी का नाम बताएं जो सोमैया ग्राउंड में इतना बड़ा इज्तिमा कराते थे, 10-10 दिन की कॉन्फ्रेंसें कराते थे। कोई है जवाब? बड़े बड़े इज्तिमात, बड़े बड़े चिल्ले, बड़े बड़े काफिले, ये तमाम चीज़ें क्या अहदे सहाबा में थी? नहीं, आज आप उसको नेकी समझ कर करते हो, खैर समझ करके करते हो। तो जालिमों, जब तुम्हारा जमा होना खैर हो सकता है तो मुस्तफ़ा के नाम पर जमा होना क्यों नहीं खैर हो सकता? अब मैं बताऊं कि विलादत बसआदत का तज़किरा सहाबी की बात पूछते हो, ताबई की बात पूछते हो? अरे मियाँ, हमने तो पढ़ा है कि अल्लाह ने अभी किसी को पैदा भी नहीं किया था, अभी किसी को पैदा भी नहीं किया था, सारी रूहों को एक मैदान में जमा फरमाया, उसको यौम अलस्त कहा जाता है। इसका तज़किरा कुरान पाक में भी आया है, 9वें पारे में रब तआला ने इरशाद फरमाया, वइज़ अख़ज़ मिन बनी आदम, तमाम आदम की औलाद से अल्लाह ताला ने एक वादा लिया था कि इस बात का, सारी रूहें थी, जिस्म किसी का नहीं था, कोई पैदा नहीं हुआ था, रब तबारक व ताला ने सारी रूहों से एक सवाल किया, अलस्तु बि रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? सब रूहें खामोश थी, सबसे पहले रूह मोहम्मदी ने जवाब दिया, भला वो रब्बिना, क्यों नहीं मौला, तू ही तो हमारा रब है। उस रूह मोहम्मदी के जवाब पर फिर अंबिया ने जवाब दिया, अंबिया की रूहों के जवाब में औलिया की रूहों ने जवाब दिया, औलिया की रूहों के जवाब में मोमिनीन की रूहों ने जवाब दिया, मोमिनीन की रूहों के जवाब में सारे इंसानों की रूहों ने जवाब दिया। पता ये चला कि रब जुल जलाल की रुबूबियत का इकरार यौम अलस्त में भी अगर किसी ने सबसे पहले किया था तो वो रूह मोहम्मदी है। वहां पर भी जलवे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के थे, वहां पर रूह मोहम्मदी ही के जलवे थे यौम अलस्त में। और दूसरा एक वादा अल्लाह ताला ने उसी वक्त सारे नबियों से लिया, सारे नबियों से जिनको अल्लाह ताला नबी बनाकर भेजने वाला था दुनिया में, अभी वो पैदा नहीं हुए थे। ये भी कुरान पाक में 4वें पारे में, वइद अखदल्लाहु मीताकन नबीयिन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन थुम जाअकुम रसूलुन मुसद्दिकुन लिमा मअकुम लतुमिनुन बिही व लतंसुरुन्ना। अल्लाह ने तमाम नबियों की रूहों से यह वादा लिया, किस बात का? कि तुम नबी बनाकर भेजे जाओगे, तुम्हारे जमाने में अगर मेरा महबूब रसूल आ गया, मेरा रसूल आ गया जो तुम्हारी किताबों की तस्दीक करता हुआ है, तो तुम सब के सब उस पर ईमान लाओगे और उसकी मदद करोगे।
نبیوں سے پوچھا رب تعالیٰ نے اقررتم، کیا تم اس بات کا اقرار کرتے ہو؟ سارے نبیوں نے کہا ہاں مولا ہم اقرار کرتے ہیں، وہ نبی اگر ہماری حیات میں آ گیا تو ہم سب اس نبی پر ایمان لائیں گے اور اس نبی کی حمایت میں کھڑے ہوں گے۔ مجھے یہ بتاؤ میلاد کہتے کسے ہیں؟ رسول پاک کی محبتوں کا تذکرہ کرنا یہی تو میلاد ہے، حضور پاک کی سیرت بیان کرنا یہی تو میلاد ہے۔ ابھی کائنات میں کوئی چیز پیدا نہیں ہوئی جب رب ذوالجلال حضور پاک کے آنے کے متعلق انبیاء سے وعدہ لے رہا ہے، نبیوں کی روحوں سے وعدہ لے رہا ہے، تو یوم الست میں بھی اسی رسول کے جلوے ہیں۔ بلکہ آپ کو میں بتاؤں اس رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد پاک کے سلسلے میں ہزاروں دلیلیں ہیں، لیکن بات صرف اتنی ہے کہ دل صاف ہونا چاہیے۔ دلیل تو بہت ہے، دل اگر صاف نہ ہو تو کوئی دلیل اسے کام بھی نہیں آتی۔ جس کے دل میں کڑن ہو، جلن ہو، اسے عیب ہی نظر آئے گا، اور جس کے دل میں محبت مصطفیٰ ہو، قلب پاک ہو، وہ اپنے نبی کی محبت میں یہ تمام چیزیں قبول بھی کرے گا۔ عزیزہ نگرامی وقار، سیدنا آدم علیہ السلام و تسلیم کی جب ولادت ہوئی، آپ کو مٹی پانی سب سے گوندھا گیا اور آپ کی روح کو جب آپ کے جسم میں ڈالا گیا، جانتے ہیں آپ کی تخلیق کے متعلق شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کی جب تخلیق ہوئی، آپ کی شکل بنائی گئی تو روح پھونکی گئی، اس میں روح باہر آ گئی، جسم کے اندر روح قرار نہیں پا رہی تھی، اس لیے کہ جسم مٹی کا ہے اور روح نور ہے، روح نور ہے اللہ کا، تو یہ باہر آ جاتی۔ کئی مرتبہ ایسا ہوا تو پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پیشانی میں نور محمدی کو رکھا، اس کے بعد آدم علیہ السلام کے جسم میں روح ڈالی گئی، آپ بیدار ہوئے اور آپ نے آنکھیں کھولی، تو جیسے ہی آپ کی آنکھیں کھلی سب سے پہلا کلمہ آپ کو جو نظر آیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ سیدنا آدم علیہ السلام عرش کے پایوں پر، عرش کے دروازوں پر یہ لکھا ہوا دیکھا، جنت کے درختوں پر یہ لکھا ہوا دیکھا، یہ کلمہ طیبہ ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ سے آپ نے سوال کیا کہ اے اللہ، یہ تو اپنے نام کے ساتھ ایک اور نام کس کا رکھا ہے؟ ایک اور نام کون سی شخصیت کا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے آدم تیری اولاد میں میرا ایک محبوب نبی پیدا ہوگا، اس کا نام میں نے ہر عرش کے دروازے پر، ہر جگہ پر رقم کر دیا ہے۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یوں فرمایا، ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نجدیو، ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نجدیو، واللہ ذکر حق نہیں کنجی سقر کی ہے۔ میں مانتا ہوں اے عقل والو میرا محمد خدا نہیں ہے، مگر دلوں میں یہ نقش کر لو کہ وہ خدا سے جدا نہیں ہے۔ اللہ عز و جل نے اپنے نام پاک کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پاک آسمان کے ہر دروازے پر، عرش پر، وہاں کی جنت کے درختوں پر رقم فرمایا۔ اب خود رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے آپ کے نور کی تخلیق کے بارے میں بھی سوال کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں سب سے پہلے کس چیز کو پیدا کیا، سب سے پہلے کون سی چیز بنی؟ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مصنف عبد الرزاق کی حدیث مشہور ہے، حدیث جابر کے نام سے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے جابر، اللہ نے سب سے پہلے مخلوقات میں میرے نور کو پیدا کیا، اور اس کے بعد پھر اس نور کے چار حصے کیے الگ الگ۔ ایک طویل حدیث ہے، ایک حصے سے اللہ نے عرش کو پیدا کیا، دوسرے سے لوح کو، تیسرے سے قلم کو، چوتھے حصے میں پھر چار حصے کیے گئے، ان میں سے پھر ایک حصے سے حاملان عرش کو، دوسرے سے آسمان کو، تیسرے سے ملائکہ کو، پھر چوتھے حصے کو چار حصوں میں تقسیم کیا، ان میں سے پھر ہر ایک حصے سے چاند و سورج کو، دوسرے سے ستاروں کو، تیسرے سے انبیاء کو پیدا کیا، پھر چوتھے حصے کو چار حصوں میں تقسیم کیا،
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو اتنی طویل بیان فرمایا یہاں تک کہ حضرت جابر فرماتے ہیں کائنات کی ہر شے کو اللہ نے نور محمدی سے پیدا کیا, نور محمدی سے پیدا کیا, اسی کے جلوے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نور پاک کے جلوے کائنات کی ہر شے میں اللہ نے رکھا. چاند جو چمک رہا ہے, سورج کو جو جگمگاہٹ ملی ہے, ستاروں کی جو جلجلاہٹ ہے, یہ سب قدم مصطفیٰ کی برکت ہے. عزیزان گرامی وقار, رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 12,000 سال پہلے, آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 12,000 سال پہلے اللہ رب العزت نے میرے نور کو پیدا کیا اور میں رب ذوالجلال کے جلو خاص میں, قرب خاص میں اس کی تسبیح بیان کرتا رہا 12,000 سال. یہ سال کیسے پتا چلیں گے, سال کیسے گنے جائیں گے؟ سال تو یہاں ہے نا, سورج ڈوبے تو ایک دن, سورج نکلے تو پھر دوسرا دن, جب سورج اور چاند تھے ہی نہیں تو سال کیسے ہو رہے تھے؟ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 12,000 سال. تو میرے عزیزو 12,000 سال کا مطلب یہ دنیاوی 12,000 سال نہیں, وہ نوری 12,000 سال ہے, وہ نوری 12,000 سال ہے. اور نوری سال کی کوئی انتہا اور ابتدا پتہ ہی نہیں انسانوں کو, اس لیے کہ وہ نور والا ہی جانتا ہے. اللہ رب العزت نے پیدا کیا اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہزاروں سال تک میں اپنے رب کی تسبیح بیان کرتا رہا. پھر رب ذوالجلال نے جب یہ ارادہ فرمایا کہ پھر کائنات کو وجود بخشا جائے تو میرے نور کو اللہ نے حصوں میں تقسیم کیا اور پھر کائنات کی ہر شے کو پیدا کیا. اب اس میں مدارج النبوہ میں جو منزلیں بتائی گئی ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور پاک کی, ایک ایک ہزار سال الگ الگ منزلوں میں حضور کا نور سفر کرتا رہا, عالم عبودیت میں, عالم عبدیت میں, عالم عظمت میں, عالم رحمت میں, کئی عالم ایسے ہیں جس میں حضور پاک کے نور کو سفر کرایا گیا. پھر آخر وہ وقت آیا جب آدم علیہ السلام کو اس فرش گیتی پر بھیجا گیا. اب رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت عباس صحابی بھی ہیں, حضور کے چچا بھی ہیں, انہوں نے جو قصیدہ بیان کیا حضور کی شان میں اس میں یہ لکھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, اگر آپ کا نام نہ ہوتا تو آدم علیہ السلام کی توبہ بھی قبول نہ ہوتی, اگر آپ کا نام نہ ہوتا تو نوح علیہ السلام کشتی سے کبھی باہر نہیں آ سکتے, اگر آپ کا نام نہ ہوتا تو یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے کبھی باہر نہ آتے, اگر آپ کا نام نہ ہوتا تو ابراہیم علیہ السلام کے آگ میں جو ڈالا گیا, آگ نے جو جلنا آپ کو نہیں جلایا, وہ آپ کے نام پاک کی برکت تھی. اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر جو چھری نہیں چلی یا رسول اللہ, وہ آپ کے نور پاک کی برکت تھی. اسی لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے فرمایا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ, ہر نبی کو اللہ کے رسول کی حاجت رہی. اور پھر اگر اس زمانے کا کوئی کہتا ہے کہ مجھے حاجت نہیں ہے تو پھر شیطان نے بھی یہی کہا تھا کہ میں اللہ کو تو مانتا ہوں مگر رسول کی رسالت کو نہیں, ان کی عظمت کو نہیں. تو جو شیطان کی ذریت میں ہو اسے رسول سے کیا واسطہ, ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ, ہمارا تو یہی معمول ہے, ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. عزیزان گرامی وقار, میلاد پاک کے بارے میں چند باتیں عرض کر کے میں آگے بڑھتا ہوں. جن لوگوں کو درد ہے, تکلیف ہے, بعض لوگ یہ کہتے ہیں یہ ربیع الاول کا مہینہ سنی لوگ بڑے دھوم دھام سے مناتے ہیں, کہیں پر بھی اس کا ذکر نہیں آتا. ایک صاحب تو قرآن کی آیت پڑھ کر کے بتا رہے تھے دو دن قبل, ایک نئی کوڑی لے کر کے آئے تھے, کہا کہ قرآن میں 12 مہینوں کا ذکر ہے, ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم, 10ویں پارے کی آیت. وہ صاحب پڑھتے ہوئے کہتے ہیں اللہ قرآن میں فرماتا ہے اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں اور 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. آپ کو پتا ہے 4 مہینے حرمت والے ہیں, علماء سے کبھی آپ نے سنا ہوگا حرمت والے یعنی عزت والے ہیں. دیکھیں وہ صاحب کہہ رہے ہیں 4 مہینے جو عزت والے ہیں اس میں کون کون سے ہیں, ایک رجب کا مہینہ, دوسرا ذوالقعدہ, تیسرا ذوالحجہ, چوتھا محرم. یہ 4 مہینے حرمت والے جو صاحب بتا رہے ہیں ان کی بات میں نقل کر رہا ہوں.
और कहते हैं मियां देखो चार महीने हुर्मत वाले, इसमें रबीउल अव्वल का कहीं जिक्र ही नहीं आया। तो क्या अल्लाह को मालूम नहीं था कि इज्जत वाला महीना है, क्यों नहीं अल्लाह ने नाजिल किया? ऐसी भद्दी बातें, इनकी अकल पर पर्दा पड़ा हुआ है। इनसे अगर कोई पकड़ कर पूछे इसमें तो रमजान का भी जिक्र नहीं आया, तो क्यों रमजान को मुबारक कहते हो? रमजान मुबारक कैसे हो गया मियां? रमजान तो रमजान, उसमें लैलतुल कद्र एक ऐसी रात है जो हजार महीनों से अफजल है। तो ये हुर्मत वाले चार महीनों में तो लैलतुल कद्र का भी नाम नहीं आया। तो चार महीनों में अगर नाम रबीउल अव्वल का नहीं आया तो इनको ऐसा लगता है बड़ी दलील मिल गई, बड़ी दलील मिल गई कि मिलाद नहीं मनाने के लिए, बड़ी दलील मिल गई कि इसमें चार महीनों में। इन जालिमों को ये पता नहीं हुर्मत वाले महीनों का मतलब क्या है। हुर्मत वाले महीनों का मतलब यह है कि इन चार महीनों में जंग जिदाल कत्ल किताल करना हराम है, इसलिए इनको हुर्मत वाले महीने कहा जाता है। ये चार महीनों में जंग करना हराम है, इसमें तो मिलाद को और रमजान को कहां से दाखिल करने पर आ गए मेरे अजीजों। चलो दूसरा जवाब हम ये भी उनसे पूछते हैं, नहीं आया ना रबीउल अव्वल का नाम, चार महीनों का तो नाम आया, रजब का आया, जिलकादा जिलहिज्जा मुहर्रम का नाम तो आया कि ये चार महीने हुर्मत वाले हैं। इनसे जरा पूछो ये चार महीने जो हुर्मत वाले हैं ये बताया किसने तुम्हें, किसने बताया? बात तुम्हें कहनी पड़ेगी कि रसूलुल्लाह ने बताया, बात तुम्हें कहनी पड़ेगी कि ये बात भी किसने बताया? रसूलुल्लाह ने बताया कि कुरान किस पर नाजिल हुआ? रसूलुल्लाह पर। तो इनसे पूछे मेरे अजीज तू ये कहता है कि ये चार महीनों में मीलाद का जिक्र नहीं आया, अगर वो मीलाद आती नहीं तो ये चार महीने आते भी नहीं। अरे बकरीद भी मिली है, ईद उल फितर भी मिली है इसी मीलाद की बरकत से, इसी मीलाद की बरकत से। अगर रसूल पाक ना आते तो क्या रमजान मालूम होता, क्या कुरान मालूम होता? बल्कि हकीकत यह है कि अगर रसूल पाक हमारे दरमियान तशरीफ ना लाते तो फिर इंसानों को रहमान का पता भी नहीं मिलता। अल्लाह रब्बुल इज्जत तक की बात मेरे अजीजों, वास्ते को जब वसीले को जब छोड़ दिया जाता है तो ऐसी होता है, ऐसी होता है। और आप सबसे मैं ये गुजारिश करता हूं कि गूगल पर भरोसा करके मत बैठना। हाँ, जिस तरह आज नौजवानों की आदत सी हो गई है कि एक किसी ने भेज दिया व्हाट्सएप पे, उसके ऊपर यकीन करके बैठते हैं, अरे इसका जवाब क्या हो सकता है, इसका जवाब क्या हो सकता है। आप सबको पता है कि गूगल मैप चलाने वाले कई मरतबा फंस भी जाते हैं, किसी गटर में भी ले जाती है गूगल मैप वाली जो खाला बताती रहती है, और उसके पैरोकार अक्सर इधर उधर धक्के भी खा जाते हैं। इसलिए मेरे अजीजों, हमारा दीन सिर्फ इंटरनेट से नहीं चलता, हमारा दीन सिर्फ सोशल मीडिया और व्हाट्सएप से नहीं चलता, इसकी मजबूत दलीलें हैं कुरान और हदीस हमारे पास है। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मीलाद के मुतालिक एक चीज नहीं, कई चीजें लाई गई। एक बड़े साहब आए, उन्होंने कहा कि ईद के, अगर ये ईद है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन रोजा रखा था। हुजूर ने, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हुजूर पीर के दिन रोजा रखते थे। आपसे पूछा गया आप रोजा क्यों रखते हैं, फरमाया इसलिए कि मैं इस दिन पैदा हुआ। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस दिन मैं पैदा हुआ। तो इन साहब को यह मिला, पता चला कि देखो ईद में, बकरीद में और रमजान की ईद में रोजा हराम है, तो ईद के दिन रोजा रखना हराम है। तो हुजूर ने रोजा रख करके बताया कि ये ईद नहीं हो सकती। वाह, छोटी छोटी चीजें इनको मिल जाती हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इनको यही चाहिए कि किसी ना किसी तरह ईद ना मनाने वाली कोई बात मिल जाए, बाकी इनका बड़ा फंक्शन हो जाए, इनकी बेटी की मंगनियां बड़ी हो जाए, वली में बड़े हो जाए, सब कुछ चलेगा, मीलाद के लिए कोई लाइटिंग भी ना लगाए। दर्द और तकलीफ होती है, क्योंकि इनके दादाजी को जो तकलीफ हुई थी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन, निसार तेरी चहल पहल पर हजार उम्मीदें रबीउल अव्वल, किसको तकलीफ थी? सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना। मेरे अजीजों, तो जाहिर सी बात है पोतों को भी तकलीफ आज होनी चाहिए,
बात जो है ईद के दिन रोजा नहीं रख सकते और हुजूर ने रोजा रखकर बताया कि ईद नहीं, तो उन्हें यह भी बताना चाहिए कि फिर जुमा के दिन जो रोजा आ जाता है, और जुमा को भी कहा गया ईदुल मोमिनी, जुमा क्या है मोमिनीन की ईद है, आशूरा को भी ईद कहा गया है, आशूरा को भी ईद कहा गया, और आशूरा को रोजा रखते हैं कि नहीं रखते हैं मेरे अजीजों, वो सिर्फ दो ईदों के लिए खास है, बकरीद और रमजान की ईद के उन दो दिनों में रोजा रखना हराम है, बाकी ईदों के लिए कहीं पर भी किसी हदीस में नहीं कहा गया कि इन दिनों में रोजा रखना हराम है। ये तो जबरदस्ती का ये लेकर क्या है कि मीलाद के दिन हुजूर रोजा रखकर बताया कि ईद नहीं हो सकती, बल्कि हम तो कहते हैं हुजूर ने रोजा रखकर बताया कि यही ईद है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में खुशी का जो तरीका है वो रोजा भी है और नमाज भी है। जैसे हम ईदगाह में जाकर नमाज पढ़ करके खुशी का इजहार करते हैं, ईद के दिन रोजा रख करके भी खुशी का इजहार किया जा सकता है। और एक साहब ने कहा कि अच्छा अगर आप मना रहे तो ये अब आपकी बात है, अब जाकर के ये सब मनाने लग गए, पहले क्यों नहीं मनाया? मक्का वाले हुजूर को पैदा होते हुए सामने देखा उन्होंने, लेकिन उन्होंने तो नहीं मनाया। ये भी बड़ी बात है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में पैदा हुए तब खुशियां नहीं मनाई गई, खुशियां नहीं मनाई गई, तो फिर आज क्यों आप मना रहे हैं 1400 साल के बाद? पहली बात तो हम जो भी ये सवाल करें उससे पहले ये तय कर लो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त तो पैदा हुए थे मक्का में काफिर थे कि मुसलमान थे? सारे लोग कुफार और मुशरिकीन थे सिवाय हजरत बीबी आमिना और हजरत अब्दुल मुत्तलिब के, सारे लोग क्या थे? काफिर थे, ईमान लाए हुए नहीं थे। तो हम ईमान वालों की बात कर रहे हैं, काफिरों की बात नहीं कर रहे। काफिर अगर हुजूर की आमद की खुशी ना मनाए तो हमें क्या फर्क पड़ता है, और अगर तुम्हारा भी लिंक उनसे है तब भी हमें क्या फर्क पड़ता है? हम ये चाहते हैं कि ईमान वाले मनाए थे कि नहीं मनाए थे ये बताओ। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी ईमान वाले मनाए थे या नहीं मनाए थे? दो ईमान वाले तो मक्का में थे, बीबी आमिना और हजरत अब्दुल मुत्तलिब। रिवायतें पढ़ो तो पता चले हजरत बीबी आमिना ने क्या बयान किया और हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने क्या बयान किया। अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं ये 12वीं शब थी, सुबह सादिक का वक्त था, फजर के वक्त में तवाफे काबा में मशगूल था, अचानक मैंने खाने काबा को देखा, बीबी आमिना के घर की तरफ झुका हुआ नजर आ रहा है। थोड़ी देर के बाद किसी मुनादी ने आकर के मुझे खबर दे दी कि अब्दुल मुत्तलिब मुबारक हो, तुम्हारे घर पोता आया हुआ है। ये हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने बयान किया, हजरत बीबी आमिना की रिवायतें अभी मैं आगे चल करके बताता हूँ। दोनों ने खुशियां मनाई हैं और खुशियों का इजहार भी किया है। हजरत बीबी आमिना की एक ही बात अगर मैं बता दूं, वो किसी को नसीब में नहीं है, किसी के नसीब में नहीं। फरमाती हैं मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले मेरी पेशानी से एक नूर निकला और मेरे घर के दीवारें ऐसे शक नजर आने लगी कि मैं उस नूर से मक्का में बैठ करके मुल्के शाम के महल्ला देख रही थी, बसरा के महल्ला देख रही थी। 1000 किलोमीटर से ज्यादा दूर का फासला है मक्का से मुल्के शाम और बसरा, 1000 किलोमीटर से ज्यादा का फासला है। बीबी आमिना फरमाती हैं मैं अपने घर में मक्का में बैठकर मुल्के शाम के महल्लात को चमकता हुआ देख रही थी। ये कौन? हजरत बीबी आमिना कह रही हैं वो नबी नहीं है, वो रसूल नहीं है, बल्कि नबी को 9 माह अपने पेट में रखा था। जिसके पेट में मुस्तफा हो उसकी आंखों का हाल ये है, तो बजाते खुद मुस्तफा की आंखों का हाल क्या होगा? उठ गई जिस तरफ दम में दम आ गया, उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। मेरे अजीजों रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की माँ ने भी खुशियां मनाई, हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने भी खुशियां मनाई, और जो साहब ये कह रहे मक्का वाले नहीं मनाए थे, हमें क्या फर्क पड़ता है? नहीं मनाए थे, आज भी नहीं मना रहे, तब भी हमें क्या फर्क पड़ता है? लेकिन हमारे पास एक दलील है, तुम मक्का वालों को फॉलो कर रहे हो। आओ मैं तुम्हें बताता हूं, मक्का वाले तो काफिर थे उस वक्त, नहीं मनाए, लेकिन हुजूर की जिंदगी पाक जब 53 साल की हुई, मक्का छोड़कर मेरे आका जब मदीना हिजरत करके आ रहे थे, अब मुझे बताओ कि मदीने वालों ने क्या अकेले 2 आदमियों ने हुजूर को बुलाया था? रिवायतें आप सुनाता हूं मैं आपको, जब मेरे आका मदीने आने वाले थे, अल्लाह अल्लाह मदीने वालों को लाखों सलाम,
एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, नौ दिन से मेरे आका का इंतजार करते हुए घरों से बाहर निकल आए थे। एक दो नहीं, सैकड़ों की तादाद में हर घर से छोटी बच्चियां, बच्चे, जवान, बूढ़े, गुलाम सब मदीने में बाहर आ जाते और एक ऊंचे टीले पर इंतजार करते। वो आफताबे रिसालत अब चमकेगा, तब चमकेगा। नौ दिन के बाद मस्जिद अक्सा से हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मदीने की तरफ जैसे ही आने लगे, खुशियों का ठिकाना नहीं था। बच्चियों के हाथ में दफ आ गए और हबशी गुलामों के हाथों में नेजे और भाले आए और रक्स करते हुए सबों ने गुनगुनाया, तलअल बदरु अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाहि दाई। ये किसके नगमे हैं जो आज तक हमारी मस्जिदों से गूंजते हैं, हमारे सलातो सलाम में पढ़े जाते हैं। मेरे अजीजों, ये मदीने वालों ने ही तो मनाया था। अब तुम पूछते हो हुजूर के आने पर खुशियां नहीं मनाई गई थी। हो सकता है मक्का के काफिरों ने नहीं मनाया था, मदीने के ईमान वालों ने तो मनाया था। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें फख्र है, हम मक्का के काफिरों की इक्तिदा नहीं करते, मदीने के ईमान वालों की इक्तिदा करते हैं। अल्लाह ने हमारे हिस्से में मदीने वाले ईमान वालों की इक्तिदा रखी है, हम उनकी पैरवी करते हैं। जब मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, अब जुलूस का भी बड़ा मसला है। जुलूस कहाँ से है, जुलूस कहाँ से आया, जुलूस की भी बड़ी तकलीफें लोगों को है। मैं आपको क्या बताऊं, कल सिर्फ मैंने एक स्टेटस ही रखा था जो हजारों को खलने लगा। मेरे घर पर आज नोटिस लगाई गई। हाँ, ये मुझे बताने में भी कोई खौफ और डर नहीं है। आपको अगर मैं बताऊं, शायद मेरा नंबर किसी के पास हो, तो इतना ही मैंने लिखा था कल की शाम या रात के वक्त। मैंने सिर्फ इतना लिखा था, जुलूस तो निकलेगा चाहे अकेले ही क्यों ना निकलना पड़े, इतनी बात मैंने लिखा बस, और कुछ भी नहीं। लब्बैक या रसूल अल्लाह, इसमें कुछ गलत हुआ भाई? परमिशन नहीं है, ठीक है, कोविड-19 है, ठीक है, लेकिन अकेले आदमी के लिए तो कोई परमिशन नहीं लगती। आप 144 लगाओ, 188 लगाओ, एक आदमी के लिए तो नहीं है पाबंदी। हमने सिर्फ इतना लिखा कि जुलूस तो निकलेगा चाहे अकेला ही क्यों ना निकलना पड़े। इतनी तकलीफ हो गई हमारी जुबान से, इतने निकले हुए जुमले से, कि मेरे घर पर लाकर वो प्रिंट भी निकाल करके लाए और चिपका करके गए। क्या आपने ये स्टेटस पर लगाया है जिसकी वजह से पूरे हिंदुस्तान भर में खलबली मच सकती है? अल्लाहु अकबर, सिर्फ एक स्टेटस से इतना हो सकता है? तो फिर अंदाजा करो कि हर शेर जब होशियार होगा, मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलामों में हर गुलाम होशियार होगा। मियां, हम किसी को छेड़ने की बात नहीं कर रहे हैं। हमने कहां कहां के जुलूस लेकर के किसी को मारने जा रहे हैं, जुलूस लेकर के किसी को कत्ल करने जा रहे हैं? हम कहां, हम तो गुलामी मुस्तफा में निकलने की बात कर रहे हैं, अमन अमान और खैर सकाली की दावत देने की बात करते हैं। लेकिन इस बात पर भी तकलीफ तो हुई। अब हमें ये नहीं पता कि पुलिस को तकलीफ हुई कि नेता को तकलीफ हुई, किसको तकलीफ हुई, हमें नहीं मालूम। लेकिन इतना जरूर मालूम है, सिवाय इबलीस के जहां, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो रसूलुल्लाह वाले हैं और हुजूर पाक की मिलाद मनाने वाले हैं और जुलूस करने वालों में से हैं। जिसे तकलीफ हो वो इबलीस की इत्तेदा करे। अब मैं जो बात कर रहा हूँ, जुलूस की बात बीच में आई, कहाँ से है, तब भी जवाब यही देना। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में दाखिल हुए थे, पूरे मदीने वालों ने हुजूर के साथ जुलूस की शक्ल में मेरे आका का इस्तकबाल किया। ये जुलूस सनियतुल वदा की घाटियों से चलता हुआ अबू अय्यूब अंसारी के मकान पर खत्म हुआ। हुजूर पाक उसमें बनफ़से नफीस तशरीफ फरमा थे। हम उसी जुलूस की यादगार में हर बारहवीं को अपने घरों से निकलकर सड़कों पर आते हैं। और हमारा तो अकीदा ये होता है, वो आएंगे, आते होंगे, अभी आएंगे, वो आएंगे, आते होंगे, अभी आएंगे, यही सोच के हमने महफिल को सजा रखा। और जुलूस पाक में सारे लोग खुशबुओं में मुअत्तर होते हैं, सरों पर टोपियां, गुस्ल के साथ पाक साफ होकर एक अजीब समा होता है। ऐ मुसलमानों, आज बारहवीं शब है, मस्जिद खचाखच भरी हुई है। यहाँ का मौसम भी, क्या हमारे दिलों में ये बात नहीं आती है
क्या ये समा देखकर, ये नूरानी मंजर देखकर जो मीलाद की रात गुजारने आए हैं, क्या ये बात हमारे दिलों में नहीं आती है? हवा की खुशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी लहरा रहे हैं। हवा की खुशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी लहरा रहे हैं। सवारी तैबा से चल पड़ी है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। अब एक बात याद रखें, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बात है, हम इसका उसका जुलूस नहीं निकालते। तुम जिसके झंडे लेकर घूमना चाहते हो घूमो, हमारा तो मामूल ये है किसी की जय विजय क्यों पुकारें, क्या गरज हमको किसी की जय विजय क्यों पुकारें, क्या गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा, हमें काफी है सैयद अपना नारा। बस हम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में निकलते हैं। लोगों को अगर तकलीफ होती है तो होने दो, उनको अगर कुड़न और जलन होती है तो होने दो। अरे मियां, यहां पर बड़ी बड़ी सियासी पार्टियों के रैलियों में कभी कोरोना नहीं आया, कभी नहीं आया। उस वक्त कोरोना बहुत सारे संन्यास में बैठा हुआ होता, कहीं नहीं आया। त्योहार में नहीं आया, बहुत सारे सियासी पार्टियों के इलेक्शन कैंपेनिंग में नहीं आया। अभी सुनने में आया है कि उनका संन्यास खत्म हुआ और जुलूस में आने वाला है, जुलूस में आने वाला है। आप सब सतर्क रहें, सोशल डिस्टेंसिंग बरकरार रखें। मेरे अजीजों, हजार बातें आने दो, लेकिन एक नारा हमारा होगा, एक नारा हमारा होगा। हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की। तुम आज की बात करते हो कि ये 12वीं को निकलेंगे, 14वीं को निकलेंगे, नहीं मियां, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम। मिसले फारस नजद के किले गिराते जाएं। और सुनो, तकलीफ होती है तो होने दो, खाक हो जाएं अदू, खाक हो जाएं अदू जलकर, मगर हम तो रजा दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएं, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। निगरामी वकार, हमने अपने बच्चों को तालीम भी यही दी है और आइंदा बच्चों को यही सिखा करके बड़ा करना कि इसके उसके नाम पर नहीं, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख मेरी सल्ले आला कहते। जिसकी सुबह शाम मुस्तफा के नाम पर होती हो, जिसका जीना मरना मुस्तफा के नाम पर होता हो, तुम याद रखना उसके कदमों को, उसकी जुबान को नहीं रोक सकते। अल्लाह ने अपने हबीब के गुलामों को यह तसर्रुफ दिया है, हवाएं तो रुख मोड़ सकती हैं, गुलाम मुस्तफा का चेहरा बदल नहीं सकता। इंशाअल्लाहुल अजीज, इंशाअल्लाह दुनिया देखेगी इस बात को। अब हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की ये करामत वाली साथ है, अल्लाह जरूर इसमें हमें बरकत अता करेगा। जो आए हैं वो जरूर रहमतों से लबरेज होकर जाएंगे। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मक्का मुकर्रमा में मैं ऐसी एक महफिल में हाजिर था जहां हुजूर की मीलाद पढ़ी जा रही थी, हुजूर की मौलूद पढ़ी जा रही। उस महफिल में जैसे ही शरीक हुआ, थोड़ी देर के बाद मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए और मैं महसूस करने लगा कि अचानक एक बहुत तेज रोशनी फैली है और आसमान तक जा रही है, उस घर की छत से लेकर ऊपर तक और पूरी महफिल में। और थोड़ी देर के बाद घोड़े के हिनहिनाने की आवाजें आने लगी। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी फरमाते, कश्फ से ये पता चला कि इस महफिल पाक में अल्लाह के मखसूस फरिश्तों का नुज़ूल हुआ। और फरमाते हैं, हर वो महफिल जहां जिक्र मुस्तफा होगा, अल्लाह के कुछ मखसूस फरिश्ते ऐसे हैं जो उस मजलिस को अपने रहमत के परों से ढांक लिया करते हैं। ये बात बईद नहीं है, तैबा मस्जिद में बैठी हुई इस मजलिस को भी अल्लाह के फरिश्तों ने अपनी रहमतों से ढांका हुआ, अपने रहमत वाले परों से ढांका हुआ है।
इसीलिए मेरे अजीजों अब बात हमें करनी है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हमें करनी है शहंशाह बता की रजा जोई। वो अपने हो गए तो रहमत परवरदिगार अपनी। हमारा जिक्र जो आज है वो मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक ही है। अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा रसूल हमारे दरमियान मबूस फरमाया जिसके लिए इतने अलकाब इतने औसाफ आए कि जिनके मुतालिक बहुत सारे बुजुर्गों ने लिखा। अल्लाह ने आदम अली सलाम को जो खसूसियात अता की वो मेरे मुस्तफ़ा को अता की। नूह अली सलाम को जो नजाबत दी गई थी वो अल्लाह ने अपने हबीब को भी अता की। इब्राहिम की खिल्लत उनको दी गई। इस्माइल अली सलाम की सबात कदमी आपको दी गई। दाऊद अली सलाम की सदाकत आपको दी गई। यूसुफ अली सलाम का हुस्न जमाल आपको दिया गया। मूसा अली सलाम का जलाल आपको दिया गया। ईसा अली सलाम का जमाल आपको दिया गया। हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैजादारी आंचे खूबा हमा दारंद तू तन्हा दारी। या रसूल अल्लाह सारे अंबिया के मौजजात और कमालात आपको तन्हा अल्लाह ने अता किया। आला हजरत ने इसी को अपने शेर में यूं फरमाया, जात हुई इंतखाब वस्फ हुए लाजवाब, जात हुई इंतखाब वस्तु हुए लाजवाब, नाम हुआ मुस्तफा तुम पे करोड़ों, नाम हुआ मुस्तफा तुम पे करोड़ों दुरूद। उस रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हम जैसे गुनहगारों के दरमियान जो महफूज़ फरमाया। अंदाजा तो करो ए मोमिनों हमारी कौन सी हैसियत है, हमारी क्या हैसियत है और आज हम किस हैसियत के साथ जी रहे हैं। अल्लाह ने कितना बड़ा इनाम नाजिल किया। और रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब कायनात में भेजा तो कुरान ये कहता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ महबूब हमने आपको सारे जहानों की रहमत बनाया, सारे जहानों की। वो आलम मलकूत हो, आलम नासूत हो, आलम नबातात हो, जमादात हो, जिन्नात हो, हैवानात हो, सारे आलम जितने हैं सब आलमीन के लिए अल्लाह ने अपने नबी को रहमत बनाया। लेकिन ये भी रसूल पाक की मेहरबानी, वो हर आलम की रहमत है किसी आलम में रह जाते, वो हर आलम की रहमत है किसी आलम में रह जाते। ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया। दुरूद पाक पढ़े। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का हमारे दरमियान मबऊस होना, अजीजा ने गिरामे औकात विलादत बासआदत जिसके तस्किरे होने हैं। अल्लाह ताला ने जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, हुजूर खुद फरमाते हैं मेरी हैसियत ऐसे है जैसे किसी ने पूरा महल बनाया और उसमें एक ईंट की जगह खाली छोड़ दी। क्या वो महल कंप्लीट माना जाएगा? नहीं, एक ईंट की खाली जगह छोड़ दी गई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो आखिरी ईंट मैं मोहम्मद हूँ, वो आखिरी ईंट मैं मोहम्मद। अल्लाह ने सारे नबियों को भेजा लेकिन सब नबियों में कमाल जो पैदा किया वो मेरे मुस्तफ़ा की जात से पैदा किया। अब सुनिए तवज्जो से मेरे अजीजों, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक चीज ये इरशाद फरमाई कि अना तिल्क लबिना, मैं वो आखिरी ईंट हूँ। अब यहां पर एक बात यह भी हमें बतानी है कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल को पैदा करने से पहले ये तमाम चीजें पैदा की। कायनात में जमीन, आसमान, चांद, सूरज, ये सब क्यों बनाए गए और इनके मुतालिक मैं बताता हूं। बाज़ लोग ये कहते हैं हुजूर आए उस वक्त मीलाद मना लिया, ठीक है अब हुजूर चले गए, हुजूर को जा करके भी 1400 साल हो गए, अब तक क्यों मना रहे हैं आप? उनकी तो वफात भी हो गई। जिंदा लोगों के बर्थडे मनाए जाते हैं, जिंदा लोग अपना जन्मदिन मनाते, रसूल पाक चले गए अब तक क्यों मना रहे? पहला जवाब तो यह है कि वो अब भी जिंदा है, आलम बरज़ख में है। लेकिन मैं आपको एक दलील के जरिए से यह बताऊं कि हम दुनिया में देखते हैं कुछ महफिलें होती हैं जो किसी खास शख्स के लिए सजाई जाती होता है, शादी का मंडप, शादी का हाल। आपने देखा होगा लाइटिंग भी लगी है, कुमकुमे भी लगे हैं और फिर फूल भी लगाए गए हैं, कुर्सी भी रखी गई है। किसके लिए मियां बताएं? दूल्हे के लिए। किसके लिए? एक शादी का मंडप और शादी का हाल है वो किसके लिए सजाया जा रहा है? दूल्हे के लिए।
और बराती कुछ पहले आए कुछ उसके साथ आए। पहले से आने वालों ने इंतजाम किया और इस्तेमाल किया, अब कुर्सी पर लाकर बिठा दिया गया दूल्हे को। हाल बहुत सजा हुआ है, फूल भी लगे हैं, लाइट भी लगी है, सब कुछ लगा है। दूल्हे का निकाह हो गया, खाना हो गया और दूल्हा अपनी दुल्हन को लेकर रुखसत हो गया शाम में, या दूल्हा चला गया। अब मुझे बताओ क्या वो लाइटिंग वैसी रखी जाएगी, क्या वो फूल वगैरह सारी चीजें वैसी बाकी रखी जाएंगी, क्या करेंगे? निकाल देंगे ना मियाँ, वो दूल्हे के लिए आज के दिन के लिए सजाया गया था, शादी है, शादी हो गई, दूल्हा चला गया तो बराती भी नहीं बैठते, चले जाते हैं। दूल्हा जाने के बाद हाल भी बेहाल होता, सब खत्म हो गए, कोई सजावट बाकी नहीं रहती। ये दुनिया का दस्तूर है, इसको जहन में रखें। अब मैं आपको बताता हूँ, अल्लाह ने अपने नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, लौ लाका लमा खलक्तु दुनिया वला फलाका वला वदीन। ऐ रसूल, अगर आपको पैदा करना ना होता तो ना मैं जमीन को बनाता, ना आसमान को बनाता, ना दुनिया को बनाता। ऐ रसूल, जो कुछ भी यहाँ बनाया गया वो किसके लिए बनाया गया? आपके लिए बनाया गया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाया गया। अब मैं बताता हूँ आपको, ये जमीन का बिछोना बिछाया गया, आसमान की छत तानी गई और उसमें सजावट के लिए तारों को जगमगाहट दी गई, चांद और सूरज को झिलमिलाया गया, दरख्तों के कुमकुमे लगाए गए, दरियाओं की मौजें बहाई गई, ये सारी कायनात की सजावट बनाई गई। और फिर आदम अलैहि सलाम से लेकर ईसा अलैहि सलाम तक बरातियों की शक्ल में नबियों को भेजा गया, सारे अंबिया आए, हर नबी ने उस आखिरी नबी का ही कसीदा पढ़ा, हर नबी ने कहा मैं असल नहीं, मेरे बाद आने वाले हैं जिनका नाम नामी मोहम्मद होगा, हर नबी ने उस नबी के आने की बशारतें दी। अब मुझे बताओ ये कायनात किसके लिए सजाई रब्बे जुलजलाल ने? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। जमीन का बिछोना बिछाया, आसमान का छत ताना गया, तारों की जगमगाहट, सूरज और चांद की झिलमिलाहट, दरख्तों के कुमकुमे, दरियाओं की मौजें, ये सारी सजावट मुस्तफा करीम आपके लिए थी, नबियों की ये बारात आपके लिए थी। अब 12 रबीउल नूर को वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूल्हे की शक्ल में तशरीफ लाए, इस कायनात में आ गए और कितने साल बिताए? 63 साल की जिंदगी बिताई और फिर इस आलम जाहिर से रूपोश हो गए। अब जो बात हमें करनी है वो यही है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए भी, 63 साल यहां सबके आंखों के सामने रहे भी, और उसके बाद आंखों से जलवा अफरोज, आंखों से रूपोश होकर अपनी कब्र पाक में जलवाबार हो गए। लेकिन अब सवाल जो है हमारा ये है कि हमने दुनिया में तो देखा दूल्हे के जाने के बाद सजावट निकाल दी जाती है, दूल्हे के जाने के बाद महफिल में से लाइटिंग भी खत्म होती है, फूल भी निकाल लिए जाते हैं, कुर्सी भी हटा दी जाती है, सब खत्म कर दिया जाता है। लेकिन मैं पूछता हूं, अगर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए तो उनके लिए ये जो चीजें सजाई गई थी, चांद अभी क्यों चमक रहा है, सूरज अभी क्यों झिलमिला रहा है, तारे अभी क्यों जगमगा रहे हैं, ये दरख्त अभी क्यों बाकी हैं, ये समंदर की लहरें अभी क्यों बाकी हैं, ये जमीन का बिछोना अभी क्यों बिछाया गया, आसमान का छत अभी तक क्यों ताना गया? तुम्हें जवाब मिलेगा, नादान तुझे पता नहीं वो दूल्हा अभी जिंदा है। तुम जिसके मुतालिक ये बात कर रहे हो वो दूल्हे आम होते हैं जिनके जाने के बाद सजावट निकाल ली जाती है, लेकिन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जात पाक ऐसी है कि उनके आने के लिए ये सब सजाया गया और वो अपनी कब्र में हैं तब भी ये चीजें बाकी रखी गई, इसलिए कि कब्र में वो फितरत के तकाजों के एतबार से रब्बे जुलजलाल के वादों के मुताबिक मौत की चादर को तो उन्होंने ओढ़ लिया, लेकिन हमारा अकीदा यह है तो जिंदा है वल्ला, तो जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। और एक बात, तकबीर नारे रिसालत, नारे मुस्तफा तबाक रा।
عزیزہ نگرامی وقار اب ایک بات یہ بھی ہے کہ آج بھی ہمارے دلوں پر اگر کسی کی حکمرانی ہے تو وہ مدینہ کے تاجدار ہم نے بادشاہ اگر کسی کو مانا ہے تو اپنے رسول اللہ کو مانا ہے ہمارا لیڈر ہمارا قائد قدوتنا محمد الرسول اللہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مولا بھی ہیں ہمارے داتا بھی ہیں وہی سب کچھ ہیں اس لیے کہ ہم نے بچپن سے کانوں سے یہی سنا زبان سے یہی پڑھا سب سے اولا و اعلا سب سے بالا و والا بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں شمع وہ لے کر آیا ہمارا سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا سارے اچھوں سے اچھا سمجھئے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا غم زدوں کو مزدہ دیجئے کہ ہے رضا بے قصوں کا سہارا وہ ہمارا نبی ہم نے رسول پاک کو کل بھی شہین شاہ مانا آج بھی مانتے ہیں بلکہ قبر کا بادشاہ بھی انہیں مانتے ہیں اور حشر کا بادشاہ بھی انہیں مانتے ہیں حشر کے دن بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دیکھی جانی ہے عزیزان گرامی اس کو بھی میں ایک بات مسئلے سے حل کر دوں بعض لوگوں نے یہ بات چھیڑی ہے تو آپ کو ایک بات میں بتاؤں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سلطنت اور شہنشاہیت کو ہم اس انداز سے بھی ثابت کرتے ہیں کہ بادشاہوں کا نظام آپ نے دیکھا ہوگا بادشاہ جب کرسی پر بیٹھتا ہے تو اس کے اگل بگل وزیر ہوا کرتے ہیں ہوتے ہیں وزیر بیٹھتے ہیں پہلے زمانے کا یہ اصول تھا کہ وزیر اگر بادشاہ کے بغل میں بیٹھے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ بادشاہ ابھی رعایا کی حاجتیں سننے کے لیے بیٹھا ہے بادشاہ ابھی رعایا کی حاجتیں سننے کے لیے بیٹھا اگر وزیر اٹھ گئے وزیر چلے گئے تو اس کا مطلب ہے کہ بادشاہ اب اکیلا آرام کرنا چاہتا ہے اب رعایا قریب نہیں جائے گی رعایا قریب نہیں جائے گی یہ پرانے زمانے کا دستور ہوا کرتا کہ بادشاہ کا تخت جب بچھا جاتا اور کرسی شہنشاہیت کی لگائی جاتی تو اس کے اگل بگل وزیر ہوتے اور وزیروں کا ہونا اس بات کی علامت ہوتی کہ بادشاہ اپنی بادشاہت پر قائم ہے اور رعایا کی سننے کے لیے تیار ہے اب سنو میرے عزیزو رسول پاک جب تک ظاہری حیات میں تھے ہر امیر اور غریب اپنی حاجتیں لے کر رسول اللہ کے پاس حاضر ہوتا نہیں ہوتا صحابہ ہیں اس میں ایک صحابیہ اپنے بچے کو لے کر آئی گونگا ہے میرا بیٹا 8 سال 9 سال کا ہو گیا اب تک بولتا نہیں حضور کے پاس لے آئی کہا حضور اس کا کچھ کر دے کوئی دوا کھلائی کوئی دعا دی کچھ نہیں حضور پاک نے اس کو کہا بچے کو سامنے کر بچہ سامنے آیا میرے آقا نے صرف اتنا فرمایا من انا میں کون ہوں بچہ بول پڑا اشہد انک محمد قوت گویائی ملی اتنا ہی نہیں ایک صحابی نابینا تھے وہ آئے حضور کی بارگاہ میں کہا آنے جانے میں بڑی دقت ہوتی ہے یا رسول اللہ آپ کچھ فرما دیں میرے آقا نے فرمایا مسجد میں جاؤ 2 رکعت پڑھو اور میرے نام سے اللہ کی بارگاہ میں مانگو یہ دعا ترمذی شریف میں موجود ہے رسول پاک کے وسیلے سے اس صحابی نے اللہ سے مانگی وہ مسجد کے دروازے سے نکلنے سے پہلے آنکھوں میں ان کے اجالا ہو چکا تھا آنکھوں میں نور آ چکا تھا صحابہ اپنی حاجتیں لے کر کس کے پاس جاتے رسول پاک کے پاس جاتے گناہ ہو جائے تو حضور کے پاس جائیں بیماری ہو تو حضور کے پاس جائیں یہی تو عقیدہ بریلی کے تاجدار نے ہمیں دیا تھا آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیاء دیجئے جلوہ قریب آ گیا تم پہ کرو شافی و نافی ہو تم وافی و کافی ہو تم درد کو کر دو دوا ہاں یہ مانگنے کا طریقہ بھی ہمیں صحابہ سے ملا ہے یہ صرف بریلی کا عقیدہ نہیں ہے بریلی والے نے صحابہ کا عقیدہ لیا بریلی کا عقیدہ کہاں سے آیا صحابی سے آیا ہاں ایک بات صاف سمجھ کر کے چلیں الحمدللہ بریلی کا عقیدہ صحابی سے آیا اور سہارنپور دیوبند کا عقیدہ وہابی سے آیا بس اتنا سا فرق ہے اور صحابی کا عقیدہ وہی ہے جس کو رسول اللہ نے تعلیم دی اب میں آپ کو جو بات کہنے جا رہا تھا وہ یہ ہے کہ جب تک میرے آقا عالم ظاہری میں تھے حاجتیں لے کر صحابہ آتے رہے اب لوگوں کا یہی کہنا ہے نا کسی جوکر نے یہ کہا تھا اب رسول اللہ سے مانگنا حرام ہے سنا ہوگا آپ نے حضور پاک اب انتقال فرما چکے مانگنا حرام ہے نعوذ باللہ ظالم اور تمہیں پتا ہی نہیں وہ اب بھی بادشاہ اس وقت صحابہ مانگتے تھے ظاہر سی بات ہے وہ بادشاہ تھے
जो मैं बात कह रहा था वो क्या है, वजीर बगल में बैठते हैं तो ये इस बात की अलामत होती है कि बादशाह अभी भी रियाया की हाजतें सुनने के लिए बैठा है। अब सुनो, मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह ने मुझे चार वजीर दिए, दो आसमान में और दो जमीन में। आसमान के वजीरों का नाम जिब्राइल और मिकाइल है और जमीन के वजीरों का नाम अबू बकर और उमर है। जमीन के वजीरों का नाम अबू बकर और उमर है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे पाक के पास जाने वाला हर सुन्नी जानता है मेरे आका की कब्र पाक है और आपके पहलू में कौन आराम कर रहा है, आपके पहलू में अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर आराम फरमा रहे हैं। हुजूर ने फरमाया दुनिया में ये दोनों मेरे वजीर हैं। वजीर आज भी पहलू में बैठे इस बात की अलामत है कि बादशाह अब भी रियाया की आदत है। इतना ही नहीं, मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब, इतना ही नहीं मेरे अजीजों, वो रसूल पाक के पहलू में अभी सिद्दीक अकबर भी जलवाबार हैं, फारूक आजम भी जलवाबार हैं। दोनों वजीर उस बादशाह आजम के पास आज भी हैं। ये इस बात की अलामत है कि बादशाह अभी भी उम्मत की हाजतें सुनने के लिए दरवाजा खुला रखा है। और हुजूर पाक फरमाते हैं कयामत के दिन जब सूर फूंका जाएगा, जब सूर फूंका जाएगा महशर का मैदान जो कायम होने वाला है उसके बारे में हुजूर फरमाते हैं जो सबसे पहले महशर के मैदान में अपनी कब्र से उठेंगे कौन, हुजूर फरमाते हैं सबसे पहले मैं उठूंगा और उसके बाद अबू बकर और फिर उमर उठेंगे। हुजूर फरमाते हैं मैं मैदान महशर में भी इस हाल में आऊंगा कि मेरा एक हाथ अबू बकर के कंधे पर होगा, दूसरा उमर के कंधे पर होगा। या रसूल अल्लाह महशर के दिन भी दोनों वजीर पहलू में हैं, पता ये चला कि वहां पर भी चलेगी तो सिर्फ मुस्तफा की चलेगी। आला हजरत ने यही तो फरमाया है खलील नजी मसीह सफी सभी से कहीं कहीं ना बनी, यही फरमाते हैं आला हजरत खलील नजी मसीह सफी सभी से कहीं कहीं ना बनी, ये बेखबरी की खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे। या रसूल अल्लाह ये बेखबरी की खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए। और महशर का मैदान भी इसीलिए कायम किया गया है, फकत इतना सबब है इन एकादे बज़्म महशर का कि उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। अजीजा ने गरामी वकार, अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मुर्दा कहे माज अल्लाह वो अजली मुर्दा, उसका दिल मुर्दा, उसकी आंखें मुर्दा, उसकी अकल मुर्दा। जिसने रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए ऐसा लफ्ज इस्तेमाल किया मौला ताला उसकी हिदायत और उसके ईमान को ख़त्म फरमा चुका है, उसके कल्ब पर मोहर लग चुकी है। लेकिन ऐ सुन्नी मुसलमानों अपने नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आशिकों का हाल तो यह है। अबू अय्यूब अंसारी जो रसूल पाक के मेज़बान हैं हुजूर की वफात के 60 साल के बाद हुजूर की कब्र अनवर के पास जाकर बैठते। मरवान बिन हकम जो उस जमाने का गवर्नर था वो पीछे से आया, देखा नहीं जानता नहीं था कौन बैठे हैं, उठाया कि यहाँ क्या कर रहे हो। अबू अय्यूब अंसारी सहाबी का अकीदा सुने, कहते हैं लम आती भी हजरिन बल आती इला रसूलिल्लाह, मैं किसी पत्थर के पास नहीं आया, मैं अल्लाह के रसूल के पास आया। सहाबा का भी यही अकीदा था कि कब्र में जाने के बाद भी वो अल्लाह के रसूल ही है, वो अल्लाह के रसूल हैं। मेरे अजीजों इसीलिए तो आज भी हमारे कलमे में यही है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह इसका माना क्या है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं कि थे। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने इतनी अकल तो मुसलमानों को दी, ग्रामर अरबी के नहीं जानते फिर भी कहते हैं मोहम्मद अल्लाह के रसूल, तो उन जालिमों को क्यों नहीं समझाते जो कहते मरकर मिट्टी में मिल गए। माज़ अल्लाह, हम कलमे में भी कहते हैं मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। इसका मतलब है कि आज भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल हैं, कल भी थे और कयामत तक रहेंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आलम बरज़ख में आज भी बाहयात हैं। अब आइए जो बात शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुतालिक है वो चंद बातें मैं आपके सामने अर्ज करूँ। रसूल पाक के मकाम को हम गरीब और हम गुलाम क्या बयान करें, दर हकीकत हम अपनी शान ही बुलंद करते हैं। जो भी रसूल पाक की बात करेगा उसकी इज्जत बढ़ जाएगी,
इतनी बात याद रखना, जो नबी की बात करेगा उसकी बात बढ़ जाएगी पूरी कायनात में। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन यही तो कहते थे, जब तक बिके न थे तो कोई पूछता ना था, या रसूल अल्लाह तुमने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया। आप भी कर करके देखो हुजूर पाक की तारीफ और तौसीफ, जब मेरे मुस्तफ़ा की अजमत बयान करोगे कौम तुम्हें अपने सर पर बिठाएगी। ये अल्लाह तबारक ताला का दस्तूर है, जो नबी की इज्जत करेगा अल्लाह पूरी कायनात से उसकी इज्जत करवाएगा, उसकी इज्जत करवाएगा। आज यहाँ तैबा मस्जिद मुंबरा की सरजमीन पर यहाँ मौजूद कोई आदमी ऐसा नहीं होगा जिसने आला हजरत को देखा है, कोई देखा है नहीं देखा, लेकिन नारा लगता है इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत। मैं पूछता हूँ क्यों मियाँ तुम्हारे खानदान के थे, क्या तुम्हारा कोई रिश्ता है, ननिहाली दरियाली रिश्ता है, कुछ नहीं। आप यही कहेंगे कि सिर्फ इसलिए नारा लगता है कि वो आला हज़रत कलम उठाते थे तो सिर्फ नाते मुस्तफ़ा किया करते थे, और उन्होंने ही हमें ये सिखाया है, सरवर कहूँ कि मालिक को मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का बोले ज़ैबा कहूँ तुझे, अल्लाह रे तेरे जिसमें मुनव्वर की ताबिशें, ऐ जाने जाम मैं जाने तजल्ला कहूँ तुझे। जब उस उनके जमाने में जालिम ये कह रहे थे पीठ पीछे का इल्म नहीं है, दीवार पीछे का इल्म नहीं है, और गधे के ख्याल के आने से बदतर कहा जा रहा था माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, ऐसे जमाने में आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने कलम उठा करके कहा, क्या कहा, तेरे तो वस्फ ऐब तनाही से हैं बरी, हैरा हूं मेरे शाह मैं क्या क्या कहूं तुझे, लेकिन रजा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आता कहूं तुझे। दुनिया चाहे कुछ भी कहे, बरेली के इमाम ने जो एक इश्क हमें दिया है वो इश्क को फॉलो करो, देखना तुम्हारे दिल हुजूर से कितना करीब हो जाते। मेरे अजीजों आज जो हमारी जुबानों में बोलने की सलासत आई है ये सिर्फ आला हजरत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तालीमात की देन है। अजीजा निगरानी मैं बात किस बात की कर रहा था, जो रसूलुल्लाह की बात करेगा रब तबारक व तआला उसका भी नाम कभी मरने नहीं देता, उसका भी निशान मिटने नहीं देता, बेनिशानों का निशान मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम हो ही जाएगा। अज़ीज़ा ने गिरामी रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इज्जत करने वाले तारीफ करने वाले एक दो नहीं हजारों की तादाद में मैं आपको बताऊं कि नाम अब भी हमारे दरमियान जिंदा है। मौला यसल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क कुल्लिहिम, ये कसीदा बोला पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते, 700 साल हो गया जिसने ये कसीदा लिखा था वो इमाम शरफुद्दीन बुरसिरी, हुजूर की मोहब्बत में डूब करके लिखा था, गमों के आंसू बहा करके लिखा था, हुजूर को तन्हाई में याद करके लिखा था, और अल्लाह को इतना पसंद आया, मेरे रसूल को इतना पसंद आया कि उनके ज़माने में अपनी चादर से भी उन्हें नवाजा, उनकी फालिज की बीमारी को भी दूर किया। इतना ही नहीं आज भी मैंने देखा है मदीने तैयबा में रोज़े रसूल पर जब हाजिरी हुई, मेरी आंखों से देखी हुई बात अर्ज करता हूं, हुजूर के हुजरे में जो जालियां हैं दाखिल होने का जो दरवाजा है उस दरवाजे की कड़ी पर आज भी इमाम बुसीरी का शेर लिखा हुआ है, हुवल हबीबुल लजी तुरजा शफाअतुहु लिकुल हौल मिनल अहवाली मुक्तहिम, कितने 100 साल हो गए लेकिन रसूलुल्लाह ने अपने कदमों में उनको कबूल फरमाया है। जो नबी की शान बयान करेगा वो कभी मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम। हाँ इसीलिए मैं ये बार बार कहता हूँ, जो लोग डरते हैं और डराते हैं कि मौलाना मार दिए जाओगे, जेल में बंद कर दिए जाओगे, आपके ऊपर केस ठोक दिए जाएंगे, आपको फांसी चढ़ा दी जाएगी, सब कर लिया जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें इतना पता है कि तुम सब मिलकर मार तो सकते हो मुर्दा कभी नहीं कर सकते, मार तो सकते हैं मुर्दा नहीं कर सकते, इसलिए कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इज्जत की बात करेगा, हमने देखा है तारीख में मुरादाबाद शहर के एक आलिम दीन किफायत अली काफी को अंग्रेजों ने गिरफ्तार करके फांसी पर चढ़ाया था। जानते हैं वो उस आशिक रसूल की जुबान में इतनी तासीर थी कि जब वो बोलते थे, इंटरनेट का जमाना नहीं है, मोबाइल का जमाना नहीं, अंग्रेजों के जमाने में जब वो बोलते थे हजारों का मजमा उनकी तरफ आ जाता और उनकी बात पर लब्बैक कहकर खड़े होते, और अंग्रेजों को सबसे ज्यादा तकलीफ उलमा से ही थी, आज भी उनकी औलाद को उलमा से ही तकलीफ है। आज भी आलिम दीन की जुबान को बंद करो, नेताओं को खुली छूट दे दो, कुछ भी बकते रहे
क्या बोल रहे हैं पता भी ना चले, लेकिन आलिम दीन अगर बोले तो भड़काऊ भाषण करने वाला है, इसको पकड़ो और इसको अंदर करो, क्योंकि उन्हें पता है अगर दिल बदलते हैं तो अल्लाह ने उलमा की जुबान में बता कि बायत अली काफी को 7 दिन तक गर्म स्त्री जिस्म पर फेरते थे, चमड़ी जल जाती तो नमक छिड़कते थे, नमक छिड़क करके भी उनके दिल को ठंडक नहीं हुई। मुरादाबाद शहर के एक चौराहे पर ले जाकर के किफायत अली काफी को फांसी पर चढ़ाया। फांसी पर जाने से पहले उस आशिक रसूल ने ये सारे मजमे को सुनाया भी था, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा, सब फना हो जाएंगे हश्र तक, लेकिन काफी नाम हजरत का जुबानों पर चलन रह जाएगा। आप ये गुनगुनाते हुए फांसी पर तो चढ़ गए, फंदे पर चढ़ गए। अंग्रेजों ने बड़ा जश्न मनाया, बड़ा जश्न मनाया कि ये जो बहुत बोलता था, लोगों को जमा करता था, हमने उसे फांसी पर चढ़ा दिया, एक बड़ी चीज का हमने खात्मा कर दिया। अब इनको कौन जमा करेगा, कौन इकट्ठा करेगा, इन जालिमों को पता नहीं निजामे कुदरत क्या है। किफायत अली काफी मुरादाबाद शहर के थे, वहीं पर इनको फांसी दी गई। अंग्रेज जश्न मनाने में मसरूफ थे, एक हक बोलने वाले को हमने फांसी पर चढ़ा करके खत्म कर दिया, जो लोगों को जमा करता था उसको फना कर दिया, हमेशा के लिए उसे यहां से भेज दिया। ये जश्न मना रहे थे, उन्हें पता नहीं उसी मुरादाबाद शहर में किफायत अली काफी के इंतकाल के चंद साल भी नहीं गुजरे थे कि मौला ने बरेली में इमाम अहमद रजा को पैदा कर दिया। क्या फर्क पड़ा, किफायत अली काफी ने तो जगाया था मुरादाबाद वालों को, बरेली का इमाम जब जगाने लगा तो पूरी दुनिया वाले जागे। फिर हर एक को उठाया, उस कलम पाक की बरकत थी, रसूल पाक की मोहब्बत ही डाली, मोहब्बत ही भरा, जो कुछ भी कहा सिर्फ रसूलुल्लाह की बात की। जब लोग आए भी अपनी तारीफ कराने के लिए, तब भी बरेली के इमाम ने यूं कहा, करो मदह अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूं अपने करीम का, मेरा दीन पा रहे ना नहीं। अज़ीज़ा ने ग्रामी वकार, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान जो बयान करता है, शान मुस्तफ़ा, उसकी जुबान कभी आलूदा नहीं होने देगा रब ताला, उसका नाम मिटने नहीं देगा रब ताला। अब मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान बयान करने वाले और कितने लोग आए दुनिया में, उनका कोई शुमार हो सकता है? मुश्किल है, मुश्किल है, किसी का शुमार नहीं कर सकते आप। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करने वालों में सहाबा भी थे, ताबईन भी थे, औलिया भी थे, कामिलीन भी थे, मुज्तहिदीन भी थे, सब थे। हाँ, अक्सर का कसीदा और अक्सर की तारीफें हुजूर तक पहुंची भी और हुजूर ने उन्हें कबूल भी किया। आज इस नीयत के साथ मौलूद की महफिल में बैठो, इस नीयत के साथ कि हम रसूलुल्लाह की तारीफ सुन रहे, किसी दुनियादार की नहीं, हम अपने नबी की तारीफ सुनने के लिए बैठे हैं, किसी की जय विजय पुकारने के लिए नहीं बैठे। ये 200 रुपए देकर लाया हुआ मजमा नहीं है, ये 500 रुपए में खरीद कर लाया हुआ मजमा नहीं है मेरे अजीजों, ये मुफ्त में आया हुआ मजमा, बल्कि यहाँ पर गर्दन देने वाला मजमा है। जिस दिन पुकारा जाएगा नबी के नाम पर, तुम क्या देते हो, खोटे सिक्के नहीं, हम अपनी गर्दन लेकर बैठे। हाँ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तो एक खुसूसियत है। मैं पढ़ रहा था, मुझे एक अजीब इत्तेफाक हुआ, अदीब लायलपुरी का एक शेर जिसको मैंने समझा था। बुखारा और समरकंद दो शहर हैं, एक बादशाह ने अपने महबूब को गिफ्ट में दे दी। किस बात पर? वो अपनी महबूबा से इतनी मोहब्बत करता था कि उसके चेहरे पर उसके रुखसार पर एक तिल था, उस तिल को देखकर फिदा हुआ और समरकंद और बुखारा दो शहर गिफ्ट में दे दिया। यह चर्चा बहुत चला कि बादशाह कितना बड़ा सखी है, कितना बड़ा वो है आशिक है कि महबूबा के रुखसार के तिल पर समरकंद और बुखारा दे दिया। तो एक आशिक है सादिक ने पुकार करके कहा, एक शहंशाह ने बख्शे हैं समरकंद और बुखारा किसी महबूब के रुखसार के तिल पर, मगर ऐ सैयद आली तेरी नामोस तेरी अजमत पर, मगर ऐ सैयद आली तेरी नामोस तेरी अजमत पर, एक नहीं लाखों हैं कुर्बान गए इश्क के हर कूचे वो बाजार में, सर अपना हथेली पे लिए करने को निसार। यहाँ पर शहर देने को नहीं, सारे अपनी गर्दन लेकर के या रसूल अल्लाह आपकी बारगाह में कुर्बान करने को तैयार हैं। हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्त जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने आरा।
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پاک کے سلسلے میں چند باتیں عرض کروں. ہم میں سے کوئی بھی حضور پاک کی عزت بڑھانے والا معاملہ نہیں کر سکتا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, رب تعالیٰ نے خود فرمایا اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا, کیا اللہ کے بعد اب کوئی آ سکتا ہے حضور کا چرچا بڑھانے والا؟ اسی لیے بریلی کے امام نے کہا تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا, تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا یا رسول اللہ, جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا, مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا, رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا, پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے. عزیزہ نگرہ میں وقار, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کو کس نے بڑھایا؟ رب ذوالجلال نے بڑھایا. اور ہم جو بیان کرتے ہیں وہ اس لیے کہ حضور کی تعریف کرتے کرتے اللہ ہماری شان بلند کرتا ہے. تم سب اسی بات کو آج اپنا اوڑھنا بچھونا سونا بنا لو کہ میں تعریف کروں گا تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کروں گا. اور ایک آپ کو حکمت بھی بتا دوں, دنیا میں اگر آپ دیکھتے ہیں کسی سیٹھ کے پاس گئے, کسی دولت مند کے پاس گئے, اپنی غموں کی داستان لے کر کے, بڑا پریشان ہوں, بڑا فقیر ہو گیا, دندا چوپٹ ہو گیا, بزنس مندہ ہو گیا, کسی سیاسی آدمی کے پاس گئے, اس کے در کی ٹھوکریں کھائے, کسی نے ہو سکتا ہے 4-5 روپے پکڑا بھی دیے اور کسی نے دھتکار بھی دیا, یہی سب کچھ تو دیکھنے کو ملتا ہے. لیکن جو دربار مصطفیٰ میں آیا, میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حاضر و ناظر جان کر ان کی بارگاہ میں شکایت کیا, میرے عزیزو حضور کی عادت کریمہ یہ ہے کہ اگر تم نے اپنا عیب بھی اپنا گناہ بھی انہیں بتایا تو حضور تیسرے کسی کو تمہارا عیب ظاہر ہونے نہیں دیتے, کسی اور کو تمہارا عیب بھی ظاہر نہیں ہونے دیتے. دنیا والوں کا حال یہ ہے تم جا کر کے بتا بھی دیے میرا معاملہ چل رہا ہے بیوی کے ساتھ بچے کے ساتھ فلاں فلاں, تھوڑی دیر ظاہری طور پر محبت تو دکھائے گا, جانے کے بعد دوسروں سے کہے گا پتا ہے اس کے گھر میں کیا چل رہا ہے, اس کی بیوی کے ساتھ اس کے ایسے معاملات ہیں, میرے سامنے کہہ کے گیا ہے. جس کے سامنے بھی کہو گے وہ تمہارے عیبوں کو کھولتا ہے. یہ صرف دربار مصطفیٰ ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس جو آیا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فریاد رسی بھی کی اور اس کے عیبوں کو بھی چھپایا. اسی لیے ایک ہی دروازے کی طرف آج ہمیں رخ کرنا چاہیے, جس کی طرف امام اہل سنت نے ہمیں یوں بتایا تھا, حضور کو حاضر و ناظر جان کر کے یوں کہو یا رسول اللہ بد ہیں تو آپ کے, بھلے ہیں تو آپ کے, بد ہیں تو آپ کے, بھلے ہیں تو آپ کے, ٹکڑوں کے ٹکڑوں پہ یہیں کے پلے ہیں, رخ کدھر کریں, تجھ سے جو منہ چھپائیں تو کریں کس کے سامنے, کیا اور کسی سے توقع نظر کی ہے؟ یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں پہ پلے, غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ دے. یہ اسی بات پر قائم رہو اے سنی مسلمانوں, در مصطفیٰ ہے جو تمہیں عزت بھی دیتا ہے اور تمہیں بلندی پر بھی لے جاتا ہے. اقبال نے کیا ہی بہتر کہا تھا, ساری دنیا کا سفر کر کے تھک کر آ کر اپنی قوم سے کہا تمہاری عزت کا راز, تمہاری ترقی کا راز صرف یہ کی ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے. یہ کتنا بہترین میسج تھا اقبال کی طرف سے, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے. یہ اللہ تعالیٰ کی فرمان کا ترجمان, اللہ نے جو آیت میں فرمایا اس کی ترجمانی کرتے ہوئے اقبال یہ کہہ رہا ہے کہ محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں, تم اگر مصطفیٰ کے ہو گئے تو کائنات تمہارے غلامی میں دے دی جائے گی, لوگوں کے دل تمہاری طرف موڑ دیے جائیں گے. عزیزان گرامی وقار, ہمیں آج بھی یہ چیز دیکھنے کو ملتی ہے, رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں توہین کرنے والے وہ اپنے منہ پر تھوکتے ہیں, سورج پر تھوکنے والا اپنے منہ پر تھوکتا ہے, اور وہ غلیظ پوری دنیا میں بھی بدنام ذلیل ہوگا اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کے دردناک عذاب میں گرفتار ہوگا. جو شاتمان رسول ہیں, گستاخان رسول ہیں, ان کی سزا تو اسلامی حکومت میں موت ہی رکھی گئی تھی. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ سڑن ہے اور وہ کینسر کی طرح پھوڑا ہے. آج میں یہ کہتا ہوں جس بدبخت اور پاکنڈی نے حضور کی شان میں توہین کی تھی, 6 مہینے نہیں گزرے ابھی منہ چھپانے کا دروازہ نہیں ملتا.
हाँ आपको पता नहीं होगा, हो सकता है अल्लाह तबारक ताला जब पकड़ करने पर आए तो मजबूती से पकड़ फरमाता है। अब मुंह छुपाने का दरवाजा नहीं मिलता, अपनी कौम से भागा भागा फिरता है। मगर अल्लाह का फजल हमने ये भी देखा, मुझ जैसे गरीब को अल्लाह ने इतनी इज्जत बख्शी के पैर रखने की जगह नहीं मिलती। अल्लाह ताला ने लोगों का हुजूम इतना रखा और हर जमीन हमारे लिए कुशादा फरमाई। फिर दुनिया में हमें ये एहसास हो गया कि जो रसूल पाक की बात करेगा समंदर भी उसके लिए रास्ता दे ही देगा, पहाड़ भी अपना मस्कन उसे दे ही देंगे, जंगलात के दरिंदे भी उसके फरमा बरदार हो ही जाएंगे। दुनिया में अगर चंद मशक्कतें आती हैं तो ये आजमाइश है और ये इम्तिहान है, और उसके बाद फिर तुम्हारा मकाम ही बुलंद है। मेरे अजीजों, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अब विलादत की घड़ियों के सिलसिले में अब आखिर में मैं बातें अर्ज करता हूँ। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत होने से पहले जो हालात थे वो चंद बातें अर्ज करके हमारी वो आखिरी घड़ी जिसमें हम हुजूर की बारगाह में सलाम पेश करेंगे। क्योंकि हमारा मामूल तो ये था कि हम 12वीं शब को सुबह सादिक तक जागते हैं, मेरा अपना मामूल तो ये है। लेकिन मैं अभी यहाँ आपके यहाँ मेहमान हूँ, मैं आपको ज़बरदस्ती जगाना नहीं चाहता, और ना ही कमेटी वालों को, ना इमाम साहब को, और ना ही किसी को ज़बरदस्ती फंसा करके रखना मेरी आदत भी नहीं है। जाहिर सी बात है इसमें बुजुर्ग हजरात भी हैं, हाजतमंद लोग भी हैं। महफिल के खत्म होने के बाद जिसका दिल चाहे वो सुबह सादिक तक बैठा और जिसका दिल चाहे वो आराम करे, लेकिन जो विलादत बासआदत की घड़ियां हैं वो सुनने के काबिल हैं, वही मौलूद की असल है। हुजूर पाक जब तशरीफ लाने वाले थे मक्का मुकर्रमा में, उस साल क्या क्या हुआ, उस साल के हालात को बयान किया गया, मुअर्रिखीन ने बयान किया, मुहद्दिसीन ने बयान किया, पूरे अरब में जो कई सालों से कहत साली थी, काल पड़ा हुआ था, कहत पड़ा हुआ था, और हुजूर जिस साल पैदा होने वाले थे अरब की सरजमीन भी सरसब्ज़ शादाब थी, बारिशें खूब थी, मौसम सुहाना था, कई अजीब गरीब चीजें अरब में देखने को मिली, जो दरख्त कभी फल नहीं दिए थे वो फल देने लगे। और उस साल जिस साल मक्का में मेरे आका की विलादत हुई, पूरे मक्का में जितनी औरतों को बच्चे हुए किसी भी औरत ने लड़की नहीं जनी, सारे वतन से बेटे ही पैदा हुए मक्का में। उस साल सिर्फ और सिर्फ लड़कों की विलादत हुई, जो अजीब गरीब बातें हुई हुजूर की विलादत से पहले, इनको इरहासात कहा जाता है। और फिर जो हालात थे हजरत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, जो रिवायात हैं विलादत के वक्त के वो भी सुनने के काबिल हैं। और मुहद्दिसीन ने जो बयान किए, कहा कि जब विलादत की ये घड़ी आई तो तीन बड़े बड़े वाकयात हुए थे। तीन बड़े वाकयात में क्या, एक किसरा बादशाह का जो महल था, आज भी वो मौजूद है इराक में मदाइन शहर में, आज भी है, हमने देखा है वो महल जिसके बारे में बादशाह का चैलेंज था कि इसे हजारों लोग मिलकर के भी हिला नहीं सकते, तोड़ नहीं सकते। 12वीं सुबह जब आई तो अचानक उस दीवार पर ऐसी दरार पड़ गई, शक हो गई दीवार कि उसमें से एक आदमी आज गुजर सकता है। आज तक वो शक हुई दीवार मौजूद है, महल वैसा ही है, दीवार फटी हुई है, हम उसमें से गुजर भी सकते हैं। उसके सारे चैलेंज चकाचूर हो गए, चकनाचूर हो गए, और वो फटी हुई दीवार आज भी है, क्यों शक हुई पता ही नहीं, पता नहीं। और उसके 14 कंगोरे गिर गए जो उसकी इज्जत के बाइस थे। और दूसरा जो सबसे बड़ा वाकया हुआ वो ये था कि ईरान के जो मजूसी थे, फारस के जो मजूसी आग के पुजारी, 1000 साल से आग की पूजा कर रहे थे और आग को बुझने नहीं दिया था, अग्नि हवन कर रहे थे, लेकिन 12 रबीउल अव्वल को अचानक वो आग बुझ गई। उस आग को 1000 साल तक बुझने नहीं दिया गया था, सुबह शाम दोपहर रात बारी बारी वहां पर पुजारी बैठ करके आग को जलाते ही रहते थे, दुनिया भर से उसके लिए लकड़ियां आती थी, लेकिन 12 रबीउल अव्वल को आग बुझ गई। तीसरा बड़ा वाकया जो पेश आया, बुहैरे सावा, एक नदी थी जिसकी इबादत करते थे लोग, यानी ईरान वालों की एक गंगा थी बुहैरे सावा,
वो लबालब पानी से भरी हुई। लेकिन 12 रबीउल अव्वल को देखा फारस के लोगों ने कि अचानक वो बहरा सावा खुश्क हो गई, कोई एक पानी का कतरा नहीं, पूरा दरिया खुश्क हो गया, कहीं कोई पानी नहीं है। ये तीन बड़े बड़े वाकयात जब पेश आए तो काहिनों को नजूमियों को बुलाया गया और पूछा गया कि क्या हो गया, ये बादशाह के महल में दरार कैसी, ये जो आग हजार साल से कभी नहीं बुझी थी ये कैसे बुझ गई, ये बहरा सावा सूख कैसे गया। सारे नजूमी बैठे और अपने इल्मे नजूम के एतबार से सबों ने कैलकुलेशन करके जो बादशाहों को बताया कि ये किस वजह से हुआ है, तो वो सारे नजूमियों की जुबान से जो कलमा निकला होगा जिसकी तर्जुमानी हमारे जमाने के इमाम जमन ने यूं कहा कि शायद नजूमियों ने ये कहा था बादशाहों को, आई नई हुकूमत सिक्का नया चले, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आलम में रंग बदला सुबह शबे विलाद, अब बदला हुआ है। ये सब बड़े वाकयात जो हुए हैं वजह ये है कि कोई बच्चा पैदा हुआ जो पूरे आलम पर अब हुकूमत करने वाला है। अजीजाने गिरामी वकार, 12 रबीउल अव्वल को फारस के किले शक हो गए, कुछ तो यानी जिनके अंदर दरार आ गई, तड़क गए। इसीलिए तो आला हज़रत फरमाते हैं उस जमाने में हुजूर की विलादत का 12 रबीउल अव्वल को जो तस्करा हुआ तो फारस के किलों में दरार आ गई। और आज हम जिक्र मुस्तफा करेंगे किस लिए, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूल, मिसले फारस यानी फारस की तरह नजद के किले गिराते जाएंगे। अब हम जिक्र करते हैं तो फारस के किले तो नहीं, नजद के किलों में आज भी दरार आ जाती है, पेटों में मरोड़ आ ही जाता है, गर्दनों में चमक आ ही जाती है, आंखों में आग भरी जाती है। क्यों? इसलिए कि हम मुस्तफा करीम का जिक्र करते हैं तो इबलीस को तकलीफ होती है। क्यों होती है ये भी मैं बताऊं, किसी का हुक्का पानी बंद करो तो तकलीफ होती है ना। हाँ, बहुत सारे लोग, बाद लोग हमसे भी ये पूछते हैं कि फलां साहब आपसे क्यों तकलीफ में, क्यों आपसे ये इतनी तकलीफ में जल रहे हैं। हमको तो पता नहीं रहता, लेकिन इतना जरूर है कि इनसिक्योर फील कर रहे हैं, यानी हमारे होते हुए इनको ऐसा लग रहा है कि अब इनका कुछ नहीं चलने वाला। मेरे अजीज हो, शैतान इमली से लड़ी, इनको ये ताकत हासिल थी दुनिया में कि ये आसमानों पर उड़ता, आसमानों पर जाता, और जो अल्लाह के मलाइका बातें करते वो बातों को सुन करके आता और काहिनों को बताता। ये जो ज्योतिष लोग भविष्य बोलते हैं, शैतान उसमें थोड़ा मसाला लगा करके बोलता था, तो फरिश्तों की बातें सुनने के लिए आसमानों पर जाता था और उड़ करके आसमानों से कुछ ना कुछ खबरें लेकर आता था। लेकिन रिवायात ये बताती हैं कि 12 रबीउल अव्वल को उसके आने पर पाबंदी लगा दी गई, बैंड हो गया, अब इबलीस आसमानों के ऊपर जा नहीं सकता। जो वो फरिश्तों की बातें सुनने के लिए जाता था, अब जाने की कोशिश करता है तो सितारों के जरिए से मार करके उसको नीचे फेंका जाता है। ये जो शिहाबे साकिब कहते हैं, तारा टूटता हुआ आप देखते होंगे आसमानों पर, मुंबई वाले कहां तारे देखते हैं, दिन में ही देखते होंगे, गांव वाले देखा करते हैं रात के वक्त तारे उनको नजर आते हैं, और कभी कभार तारा टूटता हुआ जो नजर आता है कि तारा नहीं टूटता। इबलीस ऊपर जाने की कोशिश करता है तो फरिश्ते उसे मार कर नीचे भेजते हैं। क्यों? 12 रबीउल अव्वल के बाद फिर इबलीस के ऊपर आने पर बैंड लगा दिया गया है, पाबंदी। जब उसको ये पता चला कि आज से ऊपर जाने पर बैन है, तो नीचे जमीन पर आया, मट्टी उठाया, सर पे डालने लगा और चीखने लगा, चिल्लाने लगा, आज से मेरी बहुत सारी सहूलियात खत्म हो गई। ये 12 रबीउल अव्वल आई क्यों? इसके आने की वजह से मेरी तकलीफें बढ़ गई। जो इबलीस उस जमाने में पुकार रहा था, आज भी बहुत सारे सोशल मीडिया पे पुकार रहे हैं, ये 12 रबीउल अव्वल आती क्यों है? हमें तकलीफ होती है, लाइटिंग कहीं और जलती है, तकलीफ हमारे घर में हो रहा है, ये तकलीफ हो रही है, लाइट कोई और जला रहा है, उसका घर तो नहीं जल रहा, किसी और का पेट जल रहा है। अजीजाने गिरामी वकार, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन शैतान का आसमानों पर जाना बंद कर दिया गया।
आसमानों पर, मतलब आसमानों के करीब जाना भी बंद कर दिया गया। ये अजीब और गरीब वाकयात पेश आए रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत के करीब। अब जो लोग ये कहते हैं बीबी आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मुताल्लिक, एक बात मैं आपको बताऊं, बाज लोग ये कहते हैं कि आप लोग ये इन हरम के इमामों के पीछे नमाज क्यों नहीं पढ़ते, वहाबियों के पीछे नमाज क्यों नहीं पढ़ते। मैं आपको बता देता हूं, बाज वो मामलात जो लोग जानते नहीं हैं, बहुत सारे अकाइद, मैं तो आपको बताऊं, एक इमाम हरम काबा का ऐसा भी है जिसने ये किताब लिखी है, पीएचडी किया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माँ बाप जहन्नम में है। नाज़ुर बिल्लाह मुआज़िल्लाह। मेरे अजीजों, एक मोतमद फकीह और आलिम दीन ने जो मुझे खबर दी, मक्का मुकर्रमा के रहने वाले मस्जिद खैर के इमाम थे, उन्होंने थे ये खबर दी कि यहाँ तो इमामत करने वाला एक इमाम ऐसा भी है जो रसूलुल्लाह के वालिदैन को जहन्नमी कहता है। मुझे ये बताओ मुसलमानों, क्या तुम्हारा दिल गवारा करता है कि नबी के माँ बाप पर कोई इस तरह का भद्दा जुमला कहे और उसकी इब्तिदा में नमाज पढ़ो, फिर चाहे उसकी दाढ़ी नाफ तक भी क्यों ना आ जाए और उसकी टोपी आसमान की छत तक क्यों ना पहुंच जाए, हमारा इमाम नहीं हो सकता, हम उसे इमाम नहीं मानते। हाँ, फटे कपड़े हो, गुदड़ी पहना हो, इश्क मुस्तफ़ा में बसा हो, फिर वो इमाम ही क्या, हमारे सर का ताज भी है, हमारे आंखों का नूर भी है, हमारे दिल का सुरूर भी है। अजीज़ा निगरानी, हम जो नापते हैं वो इश्क मुस्तफ़ा की कसौटी पर नापते हैं, हाँ मोहब्बत मुस्तफ़ा के मेयार पर नापते हैं। जिन लोगों को अभी ये सारे मामला थे, इनके पीछे नमाज क्यों नहीं होती, क्यों नहीं पढ़ते, और बाज लोग ये कहते नहीं हमारी हो जाती है सबके पीछे, तुम्हारी होती होगी, तुम्हारे दिल में अभी हुजूर की मोहब्बत आई नहीं होगी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अगर मोहब्बत हो तो ऐसे लोगों को कतान तुम इमाम नहीं बना सकते, जिन्होंने ये कहा कि हमारे मदरसे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उर्दू सिखाया गया, जिन्होंने किताबों में लिखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उर्दू बोल रहे थे, हमने पूछा कहां से आई, तो कहा आपके मदरसे से आई। नाउज़ुबिल्लाह, हुजूर पाक के इल्म को शैतान के इल्म के बराबर कहा, क्या ऐसे लोग इमाम बन सकते हैं इमामत के? अरे मियां, हम तो अपने टॉयलेट की सफाई पर भी नहीं रखें, हमारे तहारत खानों की सफाई के लिए भी ऐसे शख्स को ना रखें, इमाम तो बहुत दूर की बात है, इमाम तो बहुत दूर की बात है। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारगाह में ऐसे जुमले कहने वाले आज के जमाने में, चाहे वो किसी भी लिबादे में हो, किसी भी लिबास में हो। इसीलिए कहा गया है मसलके आला हजरत पर कायम रहो, जिंदगी दी गई है इसी के लिए, जिंदगी ये नहीं है नबी, जिंदगी ये नहीं है किसी की किसी के लिए, जिंदगी है नबी की नबी के लिए। ना समझ मरते हैं जिंदगी के लिए, जीना मरना है सब कुछ नबी के लिए। मैं हुजूर के वालिदैन का जिक्र इसलिए किया कि अल्हम्दुलिल्लाह हर बारहवीं शरीफ को हमारा ये मामूल भी है कि मैं सिर्फ हुजूर के वालिदैन ही की नहीं, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर बीबी आमना तक के शिजरे को पढ़ता हूँ। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नूर जितने वालिदैन में आया वो सब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास महफूज हैं। तुम माँ बाप के बारे में कह रहे हो, हुजूर के जिस माँ ने 9 महीने अपने पेट में रखे उसको जहन्नमी कहते हो? हमने तो हदीसों में पढ़ा हज़रत जाबिर के, अगर हुजूर दावत में गए, खाने के बाद हुजूर ने अपना हाथ दस्तरखान से पोंछ लिया, हज़रत जाबिर कहते हैं जब भी ये दस्तरखान मैला होता मैं भड़कते हुए आग के तंदूर में डाल देता, थोड़ी देर के बाद दस्तरखान निकालता, मैल दूर हो जाता था, दस्तरखान का एक रुआ भी नहीं जलता था। हदीस पाक में क्यों नहीं जलता था? दस्ते मुस्तफ़ा उस कपड़े से लगा हुआ था, दस्ते मुस्तफ़ा उस कपड़े से लगा हुआ था, जिस कपड़े पर मेरे आका का हाथ लगे वो जहां वो आग नहीं जलाती, जिस माँ के पेट में खुद बनफ्से नफीस 9 माह रहे हो क्या उसको जहन्नमी कहा जा सकता है? नऊज़ुबिल्लाह। कुरान कहता है वतकल्लुबक फिस्साजिदीन, ऐ महबूब हमने आपको सारे सजदा करने वालों में मुंतकिल किया है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तक जितने भी आपके नसब में आबा व अजदाद आए हैं सब के सब हुजूर के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद ईमान वाले थे, पाकीज़ा थे, तहारत वाले थे, और हर कोई अपने ज़माने का मुअज़्ज़ज़ और अफजल था हर कोई। अब आपको बताऊं,
ये शिजरा पाक बरकत के लिए नहायत तवज्जो के साथ सुने। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का शजरा नसब हो सके तो याद भी रख लें। जब कभी घरों में परेशानियां हो, दूसरों के शजरे तो पढ़ते हैं, हुजूर का शजरा भी पढ़ लो। हुजूर के वालिदैन पाक से लेकर आपके पूरे आबा व अजदाद नहायत ही मुकद्दस मुतबर्रक अफजल लोगों को अल्लाह ताला ने दुनिया में चुना, और किसी ऐसे वैसे के पेट में या उनकी पेशानी में अपने हबीब के नूर को नहीं रखा। जो अल्लाह की वहदानियत का कायल था, उसी की पेशानी में अल्लाह ने अपने हबीब के नूर को भी रखा। और इस शजरे पाक की बरकत से मेरा विजदान कहता है अल्लाह दुआएं भी कबूल फरमाता है। जब हमारे बुजुर्गों के शजरे पढ़ते हैं, हमारा अकीदा यह है अल्लाह इनके वसीले से बलाओं को टालता है, तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शजरे पाक से क्यों ना अल्लाह ताला हमारी बलाओं को दूर फरमाएगा। नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो सफ़र है वो कितना सुहाना सफ़र है। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नूर पाक अल्लाह ताला ने जबीन आदम में रखा था। आदम अलैहि सलाम की पेशानी मुबारका से मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पाक जब हज़रत हव्वा के वतन में आया, फिर हज़रत हव्वा से वो हज़रत शीस अलैहि सलाम की पेशानी में आया। आदम अलैहि सलाम के एक बेटे शीस अलैहि सलाम हैं जो नबी भी हैं, और उनकी पेशानी में नूर जगमगाने लगा। आदम अलैहिस्सलाम के जितने भी बेटे थे हर दिन जुड़वां बच्चे पैदा होते, शीस अलैहिस्सलाम जिस दिन पैदा हुए वो तन्हा पैदा हुए थे और पेशानी जगमगा रही थी। जब वो जवान हुए आदम अली सलातो तस्लीम ने उन्हें वसीयत फरमाई, कहा बेटा तेरे पेशानी में एक अमानत वाला नूर है, तू जब निकाह करेगा निहायत पाकीजा खातून से निकाह करेगा। और पाकीजा खातून से निकाह करवाया आदम अली सलाम ने जिम्मेदारी के साथ, क्योंकि इस अमानत की हिफाजत भी करनी है। शीस अली सलाम की पेशानी मुबारका में वो नूर चमकता रहा। फिर जब आपने निकाह किया और उसके बाद औलाद का सिलसिला जारी हुआ, अब शजरे पाक आगे बढ़ता है नूर मुस्तफ़ा का, नूर मोहम्मद का। हजरत शीस अली सलाम से मुंतकिल होकर के वो नूर यानिश में आया, यानिश से कैनन में आया, कैनन से महलील में आया, महलील से यरद में आया, यरद से इदरीस अली सलाम में आया, इदरीस अली सलाम से मुतवशलक में आया, मुतवशलक से लामिक में आया, लामिक से हजरत नूह अली सलाम की पेशानी में आया, हजरत नूह अली सलाम की पेशानी से शाम में आया, शाम से अरफक्शस में आया, अरफक्शस से शालुक में आया, शालुक से ऐबर में आया, ऐबर से फालिक में आया, फालिक से राऊ में आया, राऊ से तैरह में आया, तैरह से नाहूर में आया, नाहूर से सारूह में आया, सारूह से तारख में आया, तारख से सैयदना इब्राहिम अलैहि सलाम की पेशानी में आया। इब्राहिम अलैहि सलाम की पेशानी से वो नूर मुस्तफ़ा मुंतकिल होते हुए सैयदना इस्माईल अलैहि सलाम की पेशानी में आया। बेटे थे इस्माईल अलैहि सलाम, इस्माईल अलैहि सलाम की पेशानी से मुंतकिल होते हुए उनके बेटे नाबत में आया, नाबत से यशजब में आया, यशजब से यारब में आया, यारब से तैरह में आया, तैरह से मुकव्विम में आया, मुकव्विम से उदद में आया, उदद से अदनान की पेशानी में आया, अदनान की पेशानी से माद की पेशानी में आया, माद से नजार में आया, नजार से मुदर में आया, मुदर से इलियास में आया, इलियास से मुद्रिका में आया, मुद्रिका से खुजैमा में आया, खुजैमा से किनाना में आया, किनाना से नजर में आया, नजर से मालिक में आया, मालिक से फहर में आया, फहर से गालिब में आया, गालिब से लुअई में आया, लुअई से काब में आया, काब से मुर्रा में आया, मुर्रा से खिलाब में आया, खिलाब से कुसई में आया, कुसई से अब्द मुनाफ में आया, अब्द मुनाफ से वो नूर मोहम्मदी सैयदना हाशिम में आया, सैयदना हाशिम से मुंतकिल होकर सैयदना अब्दुल मुत्तलिब में आया, सैयदना अब्दुल मुत्तलिब से मुंतकिल होकर सैयदना अब्दुल्लाह में आया, हजरत अब्दुल्लाह से मुंतकिल होकर बतने आमिना में आया, और बतने आमिना से 12 रबीउल अव्वल को दुनिया में आया।
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پاک پاک بطنوں سے آئی، پاک پیشانیوں سے آئی۔ میرے عزیزوں، جس منبر پر بیٹھ کر کے میں نے جتنے نام تلاوت کیے، یہ سب رب ذوالجلال کے سجدہ کرنے والوں کے نام تھے، میرے مصطفیٰ کے آبا و اجداد کے نام تھے۔ الحمدللہ، ہم غریبوں اور غلاموں کو اللہ نے اتنی تمیز عطا کی ہے، صرف مصطفیٰ کے والدین نہیں، آدم علیہ السلام تک کے شجرے کو محفوظ رکھا ہے۔ عزیزان گرامی وقار، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد آمد ہے۔ یقیناً ہم سنی آج بھی پکارتے ہیں سرکار کی آمد، سردار کی آمد، طہٰ کی آمد، یاسین کی آمد، ستار کی آمد، نذیر کی آمد، بشیر کی آمد، مصطفیٰ کی آمد۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد پر جتنی خوشیاں منائی جائیں وہ کم ہے۔ آؤ حضرت بی بی آمنہ کے گھر چلتے ہیں، وہاں کیا ہو رہا تھا؟ حضرت بی بی آمنہ کے بطن پاک میں یہ نور پاک کب آیا، کیسے آیا؟ حضرت عبداللہ نے نکاح کیا، حضرت عبداللہ کے نکاح کے بعد جب حضرت آمنہ ان کے گھر تشریف لائی، اللہ اللہ، حضرت عبداللہ کا چمکتا ہوا یہ پیشانی پر نور منتقل ہوا بطن آمنہ میں، وہ دن بھی محفوظ کیا گیا، وہ جمعہ کی رات تھی اور رجب کا مہینہ تھا۔ یہ حضرت بی بی آمنہ فرماتی ہیں، رجب کا مہینہ تھا، جمعہ کی شب تھی، اور جیسے ہی یہ نور مصطفیٰ کا میرے پیٹ میں منتقل ہوا، اب چلتے ہیں کائنات کی سب سے عظیم ماں کے قدموں میں، سب سے عظیم ماں کے قدموں میں۔ آمنہ، تم نے جو مقام پایا پوری کائنات کی کسی ماں نے نہیں پایا، کسی ماں نے نہیں پایا، ہم سب کی ماؤں کا بلکہ پوری کائنات کی مائیں آمنہ بی بی کے قدموں پر نچھاور ہو جائیں۔ اس آمنہ بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن پاک میں آنے کے بعد ہم پوچھتے ہیں رسول اللہ کی ماں سے، آپ ہی بتائیں، سب سے بہتر بتا سکتی ہیں، ان کی ان کی کیوں سنیں؟ بی بی آمنہ کہتی ہیں، جب وہ نور مصطفیٰ میرے بطن میں آیا، میں نے سنا تھا کہ حمل کے آتے ہی چکر آتا ہے، الٹیاں آتی ہیں، پیٹ درد ہوتا ہے، پاؤں بوجھل ہوتے ہیں، لیکن بی بی آمنہ کہتی ہیں، جب سے میرے پیٹ میں یہ نور منتقل ہوا، نہ مجھے چکر آیا، نہ میرا سر درد کیا، نہ پاؤں پھولے، نہ الٹیاں آئی، بلکہ ہر دن میرے اندر ایک نور کی شمع نظر آتی تھی، ہر دن ایک سرور نظر آتا تھا، خوشیوں کا عالم تھا، پیٹ میں ہمیشہ ٹھنڈک رہتی۔ آخر چکر اور الٹی کیسے آئے؟ پوری کائنات کے درد کو ختم کرنے والا رسول آ رہا، جو رسول غریبوں کا ماوا و ملجا، یتیموں کا سہارا، وہ بطن آمنہ میں ہے، بھلا اپنی ماں کو تکلیف کیسے دیتا؟ رسول پاک کے بطن پاک میں آنے کے بعد بی بی آمنہ کہتی ہیں، کبھی میرے پیر بوجھل نہیں ہوئے، کبھی پیٹ میں بھاری پن محسوس نہیں ہوا، نہ چکر آئے، نہ الٹیاں ہوئی، ہمیشہ فرحاں و شاداں رہی، یہاں تک کہ پہلا مہینہ گزرا۔ حضرت آمنہ سے ہی یہ روایتیں ہیں، پہلا مہینہ گزرا اور دوسرا مہینہ آنے کو تھا حمل کے، اسی وقت میں نے دیکھا، رات کے وقت سوئی ہوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے اور کہا، اے آمنہ مبارک ہو، اللہ نے تیرے پیٹ میں ایک سعادت والا بیٹا رکھا ہے، جب وہ پیدا ہو جائے تو اس کا نام محمد رکھنا۔ اتنا کہہ کر کے ابراہیم علیہ السلام چلے گئے۔ اور پھر جب مہینہ شوال کا آیا، ہر مہینے کی حضرت بی بی آمنہ نے بات بیان کی، شعبان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے، رمضان میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دیکھا، شوال میں ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا، ہر مہینے میں ایک ایک نبی آتے، حضرت بی بی آمنہ کو بشارت دے کر جاتے، یہاں تک کہ یہ مہینے گزرتے ہوئے آئے، جب رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی ساعتیں قریب آئیں، سفر کا مہینہ آیا، ربیع الاول سے ایک مہینہ پہلے کیا ہے، سفر کا مہینہ ہے، سفر کا مہینہ آیا، حضرت آمنہ کہتی ہیں، میرے حمل کو 8 مہینے مکمل ہو کر 9واں شروع ہو چکا تھا، جب سفر کا مہینہ آیا تو میں رات کو سوئی تھی تو جبرائیل مجھے نظر آئے، جبرائیل نظر آئے اور سارے ملائکہ کو یہ اعلان کر رہے تھے، اے فرشتو صف بستہ کھڑے ہو جاؤ، اللہ کا حبیب آنے والا ہے۔ اللہ اللہ، یہاں تو میلاد کے لیے عشاء کے بعد تیاریاں، جبرائیل ملائکہ کو مہینے بھر پہلے تیاریاں کرا رہے ہیں۔ ہاں، سفر کے مہینے میں کہا گیا کہ سب
खड़े हो जाएं सफ बस्ता, यह हजरत आमना कहती हैं। और उसके बाद सफर का महीना गुजरा, जब रबीउल अव्वल की पहली तारीख आई, उस रात से लेकर 12वीं शब तक मैं अपने घर पर घोड़े के हिनहिनाने की आवाज सुनती थी और आंखें खोलकर देखती, ना वो घोड़े होते ना जानवर होते बल्कि वो अल्लाह के मलाइका होते थे, फरिश्ते उतरते थे। और हजरत आमना फरमाती हैं, रबीउल अव्वल की ये चौथी और पांचवीं और छठी और सातवीं आई तो मैंने हुराने जन्नत को भी तराने गाते हुए सुना, हूरें गाती थी तराना या नबी सलाम अलैका। ये हम आज भी पढ़ते हैं, हूरों की आवाजें आने लगी, मलाइका की आवाजें आने लगी। जब ये विलादत का वक्त करीब आया, हजरत बीबी आमना फरमाती हैं, जब 12वीं रात आई, जिस रात को हम आज बैठे हुए हैं, जिस शब में हम बैठे हुए हैं, हजरत बीबी आमना कहती हैं, अब मुझे अंदाजा होने लगा कि मेरे बतन से ये बच्चा अब मौलूद पाने वाला है, अब उरूदे मसूद पाने वाला है। हजरत बीबी आमना फरमाती हैं, मैं घर के दरवाजे को बंद करके अपने बिस्तर पर आराम से लेटी थी, रात का वक्त गुजरा, अचानक मेरे घर में रोशनी हुई और मेरी पेशानी से एक नूर निकला, मैंने मुल्क शाम के महल्लात को चमकते हुए देखा, अपने बिस्तर से बसरा के महल्लात को भी देखा। इतना ही नहीं, जब सुबह की सातें करीब आने वाली थी, आधी रात हुई, अचानक मेरे घर में तीन औरतें आ गई, सफेद लिबास में आई। मैं घबराई कि ये औरतें कौन है, कैसे मेरे घर में आई। मैंने उनको पूछा कि तुम कौन हो। आने वाली औरतों में से एक ने कहा मैं बीबी मरियम हूँ, दूसरी ने कहा मैं बीबी आसिया हूँ, तीसरी ने कहा मैं बीबी हव्वा हूँ। कहा क्यों आई। कहा कि तेरे आने वाले मौलूद की दाया बन करके आई है। दुनिया वाले ऐ सुनो, ऐ मुसलमानों, हमारे घर में बच्चे की विलादत हो तो कोई आम औरत आती होगी ये विलादत के मामला तय करने के लिए, लेकिन अल्लाह का रसूल आ रहा है तो उस वक्त दाया भी बनकर आई तो कायनात की सबसे पाकीज़ा ख़वातीन आई, बीबी मरियम आई, बीबी आसिया आई, हजरत बीबी हव्वा आई, रिदवानुल्लाह अलैहिन्ना अजमाईन, वो तीनों आई और बशारत देने लगी, गम न कर, कोई तकलीफ नहीं होगी, तेरे बच्चे की विलादत निहायत ही आसानी के साथ और खुशियों के साथ होने वाली है। हजरत बीबी आमना रब्बा ताला ना फरमाती हैं, ये सातें गुजरने को थी, ये तीनों दाया खड़ी थी, अचानक ये सुबह सादिक का वक्त आया, ये सूरज निकलने से पहले जो वक्त आता है फजर की नमाज का, जो सुबह सादिक का वक्त आया, ये सुबह सादिक जैसे ही शुरू हुआ, हजरत बीबी आमना फरमाती हैं, न मुझे दर्द था न तकलीफ थी, न दर्द जह जो कहते हैं डिलीवरी का दर्द, वो कुछ भी नहीं था, लेकिन एक चीज थी, अचानक मेरी पेशानी चमकी, मैं वो नूर देखना ही चाह रही थी, मेरे बच्चे की विलादत हो चुकी थी, हुजूर तशरीफ ला चुके थे, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, जिस सुहानी घड़ी चमका, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस सात दिन उस दिल अफरोज साथ पे, उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम, क्यों ना उस घड़ी पर हम सलाम भेजें जिस वक्त तैबा का चांद चमका। बीबी आमना फरमाती हैं, मैंने नजर उठा करके देखा मेरा बच्चा कहाँ है, मेरा नौ मौलूद कहाँ है। अल्लाह अल्लाह, बीबी आमना फरमाती हैं, अजीब हालत ही, दुनिया के बच्चे पैदा होते हैं तो रोते चिल्लाते हुए, बीबी आमना फरमाती हैं, मेरा बेटा पैदा हुआ निहायत ही हसीन और जमील, सजदे के आलम में था, सजदे के आलम में था, कहता हुआ भी आया था रब्बी हबली उम्मती। अजीजा ने ग्रामी, बीबी आमना फरमाती हैं, जब मेरा बच्चा पैदा हुआ, ये तीनों दायाएं हट गईं, अचानक तीन लोग और मेरे घर में दाखिल हुए, तीन ऐसे लोग आए जो सफेद लिबास में थे, नूरानी मखलूक, ये फरिश्तों की तादाद थी। तीनों आए, एक के हाथ में तश्त था, एक के हाथ में चांदी का लोटा था और एक के हाथ में नर्म मुलायम लिबास था। ये तीनों आए और मेरे बच्चे को उठाया, एक ने वो तश्त में रखा, दूसरे ने चांदी के लोटे में जो पानी लाया था वो दरियाए, वो जन्नत की सलसबील का पानी था, नहलाया और उसके बाद कपड़े में मलबूस कर दिया। ये क्या था। हजरत बीबी आमना फरमाती हैं, मैं एक नजर उठा करके देखी तो कैसा था वो बच्चा जो दुनिया में आया। अल्लाह अल्लाह, बीबी आमना फरमाती हैं, मैंने अपने बेटे को नजर उठा करके देखा तो नाफ जो बच्चों की लंबी होती है ऐसी नाफ की गंदगी भी नहीं, नाफ कटी हुई और
हजार बच्चों को खतना किया जाता है। महबूबे किबरिया मख्तून पैदा हुए थे। हजरत बीबी आमना कहती हैं, चेहरे पर मैं आंख उठाकर देखती हूँ तो ऐसा लगा कि मेरे बेटे को पहले से सुरमा लगाया हुआ, आंखें अकहल थी, सुरमा लगाए हुए मेरे आका तशरीफ लाए थे, नहायत ही खुशबू फूट रही थी जिस्म के अंदर से। और वो तीन लोग जो आए थे वो कपड़ों में मलबूस किया और वो लेकर अचानक गायब हो गए। हजरत आमना कहती है, मैं डर गई कि मेरा बच्चा कौन ले गया, कौन उठा ले गया, इधर नजर करूं कोई नहीं, उधर नजर करूं कोई नहीं। बहुत देर तक वो घबराई रही और परेशान थी कि अचानक ये सब क्या हो रहा है। जाहिर सी बात है, बीबी आमना को अल्लाह ने सआदतें दी हैं तो वो सारे इल्म और वो अक्ल भी उन्हें अता की थी कि उनके आने वाले इस मौलूद को आम मौलूद की तरह नहीं समझा जाए। हजरत बीबी आमना इंतजार करती रही, अचानक वो तीनों फरिश्ते आए और मुस्तफा करीम को लिबास में मलबूस लाकर बीबी आमना के पास रखा। हजरत आमना फरमाती हैं, मैंने पूछा कि ये तुम कहां ले गए थे, अचानक गायब कैसे हो गए थे? फरिश्तों ने कहा, हमें अल्लाह का हुक्म था, इस महबूबे खुदा को हम उठाए और आलम मलकूत में ले गए, फरिश्तों के यहां ले गए, जिन्नात के यहां ले गए, तमाम आलमों में सैर कराया और सबको ये बताया, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आलम में रंग बदला सुबह शबे विलाद। वो मलाइका ने मेरे मुस्तफा की जियारत सबको कराई, सारे मलाइका को, सारे जिन्नो बशर, सारे जिन्नात को या दूसरे आलमों को मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जियारत करवाई, वापस बीबी आमना के घर ला करके दे दिया। हजरत सैयदा आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने उठाया रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को तो ना कोई बोझ महसूस होता था, ना कोई वजन महसूस होता था, बल्कि ऐसा लगता था कि इस बच्चे ने खुद मुझे उठाया हुआ है, इस बच्चे ने उठाया हुआ है। ये सैयदा कायनात बीबी आमिना सलामुल्लाह अलैहा के वो तमाम रिवायात हैं जो विलादत के वक्त हुए थे, मैंने आपके सामने अमानतन नकल किया। इसीलिए हमारा अकीदा है कि वो रसूल आए थे तो आम हालतों में नहीं आए थे, वो कायनात को बदलने के लिए आए थे। नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, वो रसूल तशरीफ लाया जो हम गुलामों का गमगुसार है, बेवाओं का सहारा है, यतीमों का मलजा है, बूढ़ों का मावा है। वो रसूल पाक तमाम अखलाक व शियम के साथ तशरीफ लाए। अजीजा ने गिरामी वकार, उनका बचपना भी निराला, उनकी जवानी भी निराली, उनके अखलाक भी सबसे आला, बल्कि मक्का के दुश्मन भी कहने पर मजबूर कि यही अमीन है और यही सादिक है, आज तक कभी खयानत नहीं की और आज तक कभी झूठ नहीं कहा। उस मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अज़दवाजी जिंदगी भी सबसे निराली, उनकी तिजारत भी सबसे निराली, उनकी बातें भी सबसे निराली, बल्कि उनका हर हर अमल सबसे निराला क्यों ना हो। इसीलिए इमाम अहले सुन्नत फाजिले बरेलवी ने फरमाया, कोई तुझसा हुआ है ना होगा शहा, तेरे खालिक हुस्न व अदा की कसम, तुझे रब ने जमील की तुझे खालिक तेरे खालिक ने तुझको जमील किया, तेरे रब ने तेरे खुल्क को रब ने जमील किया, तेरे खल्क को हक ने अजीम कहा, कोई तुझसा हुआ है ना होगा शहा, तेरे खालिक हुस्न व अदा की कसम, मुस्तफा जैसा ना हुआ है ना होगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत के ये वाकयात थे। अब हमें आखिर में वही कहना है जो बारगाह मुस्तफ़ा में हमारे इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने फरमाया था। अजीज़ा ने गिरामी, तमसील भी दी है मेरे मुस्तफ़ा के एक एक अज़ू को, तो कैसे रुख दिन है या महर समा, ये भी नहीं वो भी नहीं, शब जुल्फ है या मुश्क खता, ये भी नहीं वो भी नहीं, कुमर और आला हज़रत फरमाते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तमसील देते हुए, वो मकबूल बारगाह सलाम क्यों ना हम पेश कर लें, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ का जिसमें हक अदा कर, यानी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ का उसमें कमाल रख दिया गया है, वो सलाम मकबूल बारगाह अनाम भी है और मकबूल बारगाह मुस्तफ़ा करीम भी है। आला हज़रत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने मुस्तफ़ा को याद करते हुए एक एक अज़ू पर सलाम भेजा, उनकी आँखों पर सलाम भेजते हुए फरमाया, उठ गई जिस तरह
तरफ उठ गई, दम में दम आ गया। उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम, पतली पतली गुले कुदस की पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम, दूर और नजदीक के सुनने वाले वो कान, काने लाले करामत पे लाखों सलाम, जिनके सजदे को मेहराबे काबा झुकी, उन भवों की लताफत पे लाखों सलाम, वो जुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहें, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम, हाथ जिस समत उठा गनी कर दिया, मौज बहरे समाहत पे लाखों सलाम, कुल जहां मिल्क और जो की रोटी गिजा, उस शिकम की कनाअत पे लाखों सलाम। कदमों के लिए भी सलाम पेश करते हुए कहा बरेली के इमाम ने, खाई कुरान खाके गुजर की कसम, उस कफे पाक की हुरमत पे। ये रसूल पाक की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करना है अजीजा निगरामी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के मौके पर हम बरकत के लिए यही पढ़ते हैं, या रसूल अल्लाह, दहन में जुबान तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, कलीमो नजी मसीहो सफ़ी, सभी से कही कहीं न बनी, ये बेखबरी की खल्क फिरी, कहाँ से कहाँ तुम्हारे लिए, जिना में चमन, चमन में समन, समन में फबन, फबन में दुल्हन, सजाए मिहन पे ऐसे मिलन, ये अमनो अमा तुम्हारे लिए, इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खूर को फेर दिया, गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए, आखिरत में हमारा हाल ये होगा, सबा वो चले के बाग फले, वो फूल खिले के दिन हो भले, लिवा के तले सना में खुले, रजा की जुबान तुम्हारे लिए, लिवा के तले सना में खुले, हम सब की जुबान या रसूल अल्लाह, हम सब की जुबान। इंशाअल्लाह अज़ीज़ देखना है कयामत के दिन भी, जो आज चींपी चींपी करते हैं, हमारे इमाम ने तो ये कहा है, अर्श हक है मसनद रिफात रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत, देखनी है हश्र में इज्जत। हाँ, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी दूर हो हम रसूलुल्लाह के, हम रसूलुल्लाह के। और इज्जत की भी बात आए तो हम यही कहेंगे, हम रसूलुल्लाह के, इज्जत रसूलुल्लाह की, हम रसूलुल्लाह के, इज्जत रसूलुल्लाह की। अज़ीज़ाने गिरामी, वक़ार मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में आज मस्जिद तैबा में बैठकर जिन्होंने खिराज अकीदत पेश किया, मेरा विजदान ये कहता है, मौला ताला इसको कबूलियत ऐसी अता करे कि ये तैबा हकीकी तैबा का रंग ले आए। मेरे मुस्तफ़ा के तैबा की बारें मस्जिद तैबा में नजर आने लगे, यहाँ सजदे करें और सर उठाएं तो मेरे मुस्तफ़ा का दीदार मैसर हो जाए। हाँ, एक दिन तो वो आएगा जब मस्जिद तैबा में सर झुकाने वाले हकीकी तैबा में भी पहुंचेंगे। हुजूर पाक की बारगाह में आज यहाँ मजलिस मुनाकिद करने वाले, इस मस्जिद तैबा में बैठने वाले दुआ तो जरूर करेंगे, मौला हकीकी तैबा की जालियों में भी हमें मीलाद पढ़ने का मौका मिले। हाँ, वो दिन आएगा, वो जरूर आएगा, इसलिए कि हमने सुना है आप हर आशी के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा। मायूस ना हो, ना उम्मीद ना हो, वो दिन आएगा, हम दुआ करते करते दुनिया से जाएंगे, अल्लाह की बारगाह में क्या दुआ करते जाएंगे, अल्लाह की बारगाह में अगर कोई दुआ करनी है ये दुआ करें, कुछ ऐसा कर दे मेरे किरदिगार आंखों में, कुछ ऐसा कर दे मेरे किरदिगार आंखों में, हमेशा नक्श रहे रुए यार आंखों में, उन्हें न देखा तो किस काम की हैं ये आंखें, के देखने की है सारी बहार। हमारा अकीदा तो ये हो कि कब्र में भी पहुंचे मलाइका अगर पूछे, जिसको मुफ्ती आजम हिंद कहते हैं, कैसे फरिश्ते जो पूछे कब्र में किसकी उम्मत हो, फरिश्ते जो पूछे कब्र में किसकी उम्मत हो, तो कह दूंगा लो देख लो तस्वीर यार आंखों में, लो देख लो तस्वीर यार। इतना बसाओ मेरे नबी पाक को अपनी आंखों में कि देखने वाला भी हुजूर के नूर में मुसर्रतों में डूब जाए, हुजूर से करीब हो जाए। ऐ लोगों, ऐ सुन्नी मुसलमानों, मीलाद का यही अजीम तोहफा, आज ये वादा करके उठो कि हम अपनी निगाहों की हिफाजत करेंगे, हम अपने कानों की हिफाजत करेंगे। जिन कानों से हमने मीलाद मुस्तफ़ा सुना, इन कानों को गानों का शौक कभी नहीं देंगे। और जो आंखें रसूलुल्लाह को देखने की तमन्ना रखती हैं, वो हसीनाओं को हरगिज नहीं देखेंगी, इसलिए कि हमें मालूम है दुनिया का सबसे ज्यादा हसीन चेहरा अगर है तो मेरे मुस्तफ़ा करीम का, रसूलुल्लाह के हुस्न से ज्यादा किसी का हुस्न है
واحسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء. ان کے صحابی حسان بن ثابت کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ سے زیادہ حسین میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں. حقیقت تو یہ ہے آقا آپ سے زیادہ خوبصورت کسی ماں نے سب سنیوں کو معلوم ہے ان سے زیادہ حسین کسی ماں نے جنا ہی نہیں. اور حسان بن ثابت کی یہ جو نعتیہ شاعری ہے اس کی ترجمانی اگر بریلی سے سننا ہے تو بریلی والے یوں کہتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. یا رسول اللہ تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے, کوئی جان منہ میں زبان نہیں, نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. اور جو لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں ان کی بات نہ کرو اللہ کی بات کرو, اللہ کی بارگاہ میں آؤ وحدانیت توحید, ان کو بریلی کے امام نے یہ سمجھایا ہے بخدا خدا کا یہی ہے در, بخدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مکر, جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں, جو یہاں نہیں تو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. اور آپ سنیے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد پر جو جوش جو ولولہ جو جذبہ ہماری محفل میں ہے, یقیناً اسی محفل سے یہ آواز آ سکتی ہے. باقی مرے ہوئے لوگوں سے ہمیں کوئی امید بھی نہیں ہے, مرے ہوئے لوگوں سے ہمیں کوئی توقع بھی نہیں ہے. ہم بات کرتے ہیں زندہ لوگوں کے بیچ میں, ہم بات کرتے ہیں زندہ لوگوں کے بیچ میں, اور ہم سمجھتے بھی زندہ اسی کو ہیں جو میرے نبی کو زندہ سمجھتا ہے, جو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات پر مچھل اٹھتا ہے. یہاں کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں نظر آتا جس کے چہرے پر مسکان نہیں ہو, کوئی ایسا نظر نہیں آتا جس کی آنکھیں کھلی نہ ہو. کیوں میاں کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہاں کوئی دنیا دار کی نہیں رسول اللہ کی بات ہو رہی ہے. اور جب رسول اللہ کا ذکر سننے کے بعد دل مچھلتا ہے تو اب اللہ کا شکر بجا لانا کہ مولا اب بھی ہمارے دل میں عشق مصطفیٰ کی شمع جلی ہوئی ہے. حضور کی محبت اگر نہ ہوتی تو ان کے نام پر اتنا مچلنا نہیں ہوتا, اتنا اچھلنا بھی نہیں ہوتا, بلکہ ان کی قسمت میں جلنا اور کڑنا ہی ہوتا ہے. حضور کا نام ایک کسوٹی ہے, حضور کا نام ایک معیار ہے. ناپ سکتے ہیں بخار کتنا ہے اور بخاری کتنی ہے, یہ ساری چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں نام مصطفیٰ سے. ہمارا تو ماحول یہ ہے کہ محمد کہتے ہی ہمارے انگوٹھے لبوں تک چلے جاتے ہیں اور آنکھوں سے لگ جاتے ہیں, کوئی کہتا نہیں پھر بھی چوم لیتے ہیں. یہ اس بات کی علامت ہے کہ چنگاری ابھی روشن ہے, ان کی محبت کی چنگاری ابھی روشن ہے. اور میں جو بات کہنے جا رہا تھا وہ یہی ہے, اسی مجمع سے اور ایسے ہی مجمع سے یہ نعرہ بھی لگ سکتا ہے کروں تیرے نام پہ جان فدا, یا رسول اللہ کروں تیرے نام پہ. ہے سب تیار ہیں جان فدا کرنے کے لیے؟ لبیک یا رسول اللہ. میرے عزیزوں آپ یہ ہرگز مت سمجھنا کہ تمہارے نعروں سے صرف مسجد ہی گونجتی ہے, بلکہ آپ کو یہ پتہ نہیں ہوگا تمہارے نعروں سے کتنوں کی دنیا اجڑتی ہے. ہاں یہ بھی پتا ہے کتنوں کی دنیا اجڑتی ہے. اقبال نے بہت پہلے ہی کہا تھا کفر دم توڑ دے گا ٹوٹی ہوئی شمشیر کے ساتھ, کفر دم توڑ دے گا ٹوٹی ہوئی شمشیر کے ساتھ, گر تم نکل آؤ نعرے تکبیر کے ساتھ,
घर तुम निकल आओ नारे तकबीर के साथ। हमारे लिए लंबी चौड़ी तेज धारी दार तलवार की भी जरूरत नहीं। मौला ने जुबान में वो बरकत दी है कि हजारों तलवारों से भी ज्यादा तेज है। अजीजा ने गिरामी, यही तो हमारे असलाफ का नारा था, टल न सकते थे जंग में अगर अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। हक से सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तुझसे सरकश हुआ या रसूल अल्लाह तो बिगड़ जाते थे। अरे तेग क्या चीज है, हम तोप से भी लड़ जाते थे। यही जज्बा, यही जवानी और यही वलवला सिर्फ आशिकों के हुजूम में नजर आता है। और यही का ये नारा हो सकता है, किसी मरे हुए मजने का नहीं। कौन सा नारा? जो बात मैं कह रहा था, करूं तेरे नाम पे जान फिदा, न बस एक जान दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। या रसूल अल्लाह मेरे पास जो कुछ भी है वो सब आप ही का है। किसका है? रसूलुल्लाह का है। इसलिए जवानों अब जिंदगी जिंदगी जीने का मिजाज भी बदल डालो कि हमारे पास जो जान बाकी है ये रसूलुल्लाह से वफा करने के लिए दी गई है। हमारी ये गर्दनें रसूलुल्लाह के नाम पर हैं, हमारी ये जान, हमारा ये खून रसूलुल्लाह के नाम पर है। जिस दिन भी जरूरत पेश आई हम कोई झिझक नहीं करेंगे। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ गर्दन हमारी तलवार के नीचे हो या फांसी के फंदे के नीचे हो। इसलिए कि हमें पता है हम जब जान देते हैं तो किस बात पर? मुर्शिद बरहक था जो शरिया बद्र तरीका ने फरमाया है, आपकी तलात को देखा तो जान दी, आपकी तलात को देखा तो जान। या रसूल अल्लाह हम जान देने को तैयार हैं, हम जान देने को तैयार हैं। फांसी चढ़ाना है चढ़ा लो, तलवार चलाना है चला लो, मारना है मार लो, हम तो नबी के नाम पर देने जा रहे हैं। और डर हमें इस बात का नहीं होता कि मर गए, क्योंकि मुर्शिदे बरक ने हमें यह समझाया, आपकी तलात को देखा जान दी और कब्र में पहुंचा तो देखा आप हैं, कब्र में पहुंचा तो देखा आप हैं। और फिर वहां पर मैं तड़प करके कहूंगा फरिश्ते भी आए मुनकर नकीर, अब तो पाए नाश से ऐ फरिश्तों क्यों उठूं, अब तो पाए नाश से ऐ फरिश्तों क्यों उठूं, मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते, मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते। अब ये अकीदा और ये विजदान और ये यकीन उसके दिल में आता है जिसके दिल में हुजूर की कमाल की मोहब्बत होती है। ये मैं ऐसी लफाजी और फेंकम फाक नहीं कर रहा कि कब्र में जाकर हम फरिश्तों से कह देंगे कि अब तो पाए ना से फरिश्तों क्यों उठो, मर के पहुंचाऊं यहां इस दिल रुबा के वास्ते। वाकया भी मौजूद है सैयदना उमर फारूक का। हजरत उमर फारूक से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार फरमाया था, कब्र में जाने के बाद दो फरिश्ते आते हैं, काले चेहरे वाले नीली आंखों वाले, और सख्त तरीन सवाल करते हैं, उमर तुम क्या करोगे? हजरत उमर ने हुजूर से एक बात पूछी, या रसूल अल्लाह मरने के बाद जब कब्र में जाएंगे तो जो आज मैं आपसे मोहब्बत करता हूं क्या ये मोहब्बत बाकी रहेगी? हुजूर से उन्होंने पूछा, हुजूर ने फरमाया, हां उमर, मुझसे जो मोहब्बत करता है उसकी मोहब्बत हश्र में भी बाकी रहेगी, कब्र में भी और हशर में भी बाकी रहेगी। इतना जवाब सुनने के बाद हजरत उमर ने क्या कहा? हुजूर से कहते हैं, या रसूल अल्लाह फरिश्तों का मामला मेरे ऊपर छोड़ दे, मैं निपट लूंगा, मेरे ऊपर छोड़ दे, मैं निपट लूंगा। उनके बेटे हजरत अब्दुल्ला बिन उमर वो कहते हैं, मेरे बाप का जब इंतकाल हुआ, कब्र में दफन कर दिया गया, कई दिनों के बाद मैंने ख्वाब में हजरत उमर को देखा। बेटे कहते हैं, मुझे वो वाकया याद था मजलिस रसूल का, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हजरत उमर ने कहा था मैं देख लूंगा। मैंने पूछा, बाबा जान क्या वो कब्र में फरिश्ते आए थे, वो काले चेहरे वाले नीली आंखों वाले सख्तरीन सवालात करने वाले? हजरत उमर ने कहा, हाँ आए थे। कहा, आपने क्या मामला किया? हजरत उमर क्या जवाब देते हैं सुनिए, ये रिवायत मौजूद है। कहते हैं, उन्होंने मुझे उठा करके पूछा, तेरा रब कौन है? तो हजरत उमर कहते हैं, मैंने उनसे पूछा, पहले तुम बताओ तुम्हारा रब कौन है? वो फरिश्ते एक दूसरे को देखने लगे और कहा कि ये कौन है जो हमसे सवाल करता है, पहली कब्र ऐसी है जहां हमसे सवाल हो रहा है। दूसरे फरिश्ते ने एक से कहा, छोड़ दो ये साहिबे रसूलुल्लाह, छोड़ दो ये साहिबे रसूलुल्लाह है, हम दूसरी ड्यूटी पर चलते हैं। इसी को तो हम कहते हैं, अब तो पाए ना से फरिश्तों क्यों उठो, मर के पहुंचाऊं यहां।
अब आपको एक बात ये भी मैं बताऊं, हम सुन्नी जो बार बार नबी का तस्करा करते हैं, बाज लोगों को ये लगता है ये सिर्फ नबी नबी करते हैं। मेरे अजीजों, अल्लाह ने खुद हमें सिखाया, अल्लाह तबारक व ताला ने हमें खुद सिखाया है कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरे नबी के पीछे चलो, अगर नबी के पीछे चलोगे तो मैं खुद तुमसे मोहब्बत करूंगा। ये अल्लाह का वादा है, अल्लाह का वादा है कि मोहम्मद से वफा तूने, अल्लाह ताला तुम्हारा हो जाएगा दो आलम की। ये आला हजरत फरमाते हैं, खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम और खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद, खुदा चाहता है। अब जो हम सुन्नी यहाँ पर गुनगुनाते हैं, सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व वाला हमारा नबी, जब तुम ये तिलावत करते रहोगे, सुबह शाम पढ़ते रहोगे, सबसे आला व औला सबसे बाला व वाला हमारा नबी, ये जब पढ़ते रहोगे तो फरमाया गया दुनिया में जिसको जो कहने की आदत होती है, कब्र में जब उसे रख दिया जाता है, फरिश्ते जब उठाते हैं तो वही कहते हुए उठेगा। जिसके कहने की आदत है, गाने गाता था तो कब्र में गाने गाते उठेगा, गाली देता था तो गाली देते हुए उठेगा, मारा भी जाएगा फरिश्तों के साथ जरिए सजा भी दिलवाया जाएगा, लेकिन जो कहता था सबसे आला वो वाला सबसे बाला वो वाला, तो फरिश्ते जब कब्र में आएंगे उठाएंगे, अगर ये आदत थी तो उठते ही कहेगा सबसे आला वो वाला सबसे बाला वो वाला हमारा। तो फरिश्ते जो है तीन सवाल करने वाले, कितने? तीन सवाल। पहला सवाल तो ये तेरा रब कौन है, दूसरा सवाल है तेरा दीन क्या है, तीसरा सवाल क्या है हुजूर के बारे में, दिखा करके कहेंगे इनके बारे में तू दुनिया में क्या कहता था, तीसरा सवाल है ना। फरिश्ते अभी सवाल करने वाले हैं, जैसे ही फरिश्तों ने उठाया तुम्हें और तुम्हारी आदत के मुताबिक तुमने कहना शुरू किया सबसे आला वो औला सबसे बाला वो वाला, फरिश्ते यही कहेंगे अभी इससे पहला नहीं पूछा गया, तीसरे का जवाब दे रहा है, पहला अभी सवाल नहीं किया गया, तीसरे का जवाब दे रहा है, रसूल के बारे में क्या कहता था अभी ये बाद में पूछा जाने वाला है, ये पहले ही कह रहा है कि सबसे औला व आला। तो जाहिर सी बात है नबी की जात ही दीन है और नबी की जात ही खुदा का पता भी है, अगर नबी को मान लिया तो सारी कायनात में उसका रास्ता साफ हो गया। अजीजा ने गिरामी वखार, मैं अपनी बात को यहीं पर ख़त्म करता हूँ उस चेहरे जमाल जहाँ आरा के एक तसव्वुर के साथ कि आज मीलाद की शब है, आपको करना क्या है, जा करके बाहर इधर उधर घूम फिर करके, बाइक राइडिंग करके या लोगों को परेशान करके सता करके नहीं, जाओ अपने घरों पर या मस्जिद में बैठे और हुजूर पाक का तसव्वुर ले आओ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तसव्वुर पाक लाओ और दुरूद पाक पढ़ो, तसव्वुर भी ऐसा लाओ कि जब तुम्हारी आंखें बंद हो, दुनिया में हमने किसी का तसव्वुर खींचा है, नक्शा खींचा है तो हमारी आंखों में वो तस्वीर आ जाती है, वो तस्वीर आ जाती है। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तसव्वुर हम क्यों नहीं करते? हदीसों में पढ़ो, सहाबा से पूछो मेरे आका कैसे नजर आते थे, सहाबा ने सब कुछ बता दिया है आका कैसे नजर आते, जब वो मजमे में आते तो ऐसा लगता कि अंजुमन में कोई गुलाब खिला हुआ हो। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चेहरे पाक के बारे में सहाबा ने जो रिवायतें की हैं वो कहते हैं हमने 14वीं के चांद को तुलू होते हुए भी देखा और हुजूर को सुर्ख रंग के लिबास में बाहर आते हुए भी देखा। एक सहाबी हैं वो कहते हैं 14वीं रात थी उस वक्त मेरे आका घर से तशरीफ लाए बाहर, कभी मैं चांद को देखता कभी हुजूर को देखता, कभी चेहरे को देखता चांद को देखता, आखिरकार मेरे दिल ने यह फैसला किया कि चांद हुजूर के चेहरे के बराबर हो ही नहीं सकता। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चेहरे पाक के बारे में इसीलिए तो शायर ने कहा है चांद से तशबीह देना ये भी क्या इंसाफ है, चांद से तशबीह देना ये भी क्या इंसाफ है, चांद में तो दाग है हजरत का चेहरा साफ है, हुजूर का चेहरा साफ है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुतालिक सहाबा बयान करते हैं हुजूर की नाक मुबारक निहायत ही खड़ी हुई लंबी थी और भौंहें निहायत घनी थी, दोनों मिली हुई थी, आंखें बड़ी बड़ी और पलकें काफी घनी हुई थी, निहायत ही काले किस्म के बाल थे, पेशानी उभरी हुई थी, चौड़ी कुशादा पेशानी, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुल्फ मुबारक कभी गर्दन तक कभी कानों की लौ तक कभी कंधे तक लटकते थे और वह बल खाए हुए होते थे, ना निहायत थी
थी सीधे और ना निहाय थी घुंघराले, बल्कि सीधा आकर के कुछ बल खाए हुए बाल मुबारक थे। ये जुल्फें थी मुस्तफ़ा करीम की। और माँ आयशा सिद्दीक़ा से पूछो तो कहती हैं, जब हुजूर की जुल्फें कानों के बाहर से इधर आती थी और कान उसमें दिखते थे तो ऐसा लगता निहायत रात की तारीकी में कोई तारा चमक रहा हो। हुजूर के कानों में इतनी सफेदी थी, इतनी खूबसूरती थी। और हजरत आयशा खुद कहती हैं, सहर का वक्त था, रात का वक्त था, मैं कपड़े सी रही थी और सुई मेरे हाथ से गिर गई। हुजूर कमरे में दाखिल हुए, पूछा हुमैरा क्या कर रही हो? मैं सुई ढूंढने में लगी थी, मेरे आका ने मुस्कुराया, दांतों से रोशनी निकली, मेरी सुई मुझे मिल गई। जब हुजूर बात करते थे तो दांतों से एक नूर निकलता था, एक शुआ निकलती थी, हर कोई देखता था तो चमक निकलती थी। निहायत ही सतवां नाक, चौड़ी पेशानी और रुखसारों का हाल ये था। सहाबा फरमाते हैं, जब हुजूर खुश होते थे तो गुलाबी रंगत होती थी और जब नाराज होते तो अनार की जैसी सुर्खी आती थी। ना निहायत सफेदी और ना निहायत ही सांवले कलर की, बल्कि ऐसी मलाहत थी हुजूर को कि जो देखे तो आंखें झपकाना भूल जाए। हुस्ने यूसुफ का हाल अलग था, जो हुस्ने यूसुफ को देखा वो उनके साथ क्या क्या किया वो भी आपको मालूम है। भाइयों ने कुएं में डाल दिया, जुलेखा ने शादी करने के चक्कर में क्या क्या इल्जामात लगा दिए, बादशाह ने वजीर बना लिया, मगर मुस्तफा का हुस्न जिसने देखा वो गुलामी में आ गया। मेरे मुस्तफा के हवाले अपनी गर्दन भी कर दिया। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक के बारे में कहा गया, सहाबा फरमाते हैं इतनी नाजुक, इतनी खूबसूरत गर्दन थी कि हुजूर अगर पानी पिए तो भी लोगों को पता चलता था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक सुराही की तरह खूबसूरत थी। ये जुल्फों की बात, ये गर्दन मुबारक की बात, ये रुखसारों की बात, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लबहाए नाज़नीन ऐसे थे जैसे गुलाब की पंखड़ियां हों। जब आप बात करते थे तो होंठों से मुश्क अंबर की खुशबू आया करती थी, लोग सुनने के लिए कान करीब करते थे। और रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक हुजूर के हाथों में अगर कोई हाथ देता तो ऐसा लगता था कि किसी रेशम के कपड़े में उसने हाथ दिया है। और हुजूर के हाथ इतने मुलायम भी होते कि वो हुजूर पाक से मुसाफा करने वाला कई सालों तक अपने हाथ में खुशबू महसूस करता था। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का पेट मुबारक, शिकम मुबारक सीने से बाहर नहीं आया हुआ था, सीना चौड़ा था, कुशादा था, और दाढ़ी मुबारक इतनी घनी थी कि खूबसूरत बराबर कटी हुई इस तरह से होती कि आला हजरत भी फरमाते हैं, काफ दहन हा गेसु, काफ गेसु हा दहन या अबरू आंखें ऐन साद। कुरान में काफ हा या ऐन साद आया है ना, सूरह मरियम के शुरू में। और आला हजरत क्या फरमा रहे हैं, ये काफ हा या ऐन साद इतना ही नहीं है, काफ गेसु हा दहन या अबरू आंखें ऐन साद। जैसे ऐन और स्वाद गोल गोल होते हैं, रसूलुल्लाह की आंखें ऐन और स्वाद की तरह थी। एक एक हर्फ को आला हजरत ने एक एक अज़ से तशबीह दिया, तेरी सूरत में है उतरा सूरा नूर का, सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कदमहाए नाज, हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पिंडलियां मुबारक निहायत ही खूबसूरत थी। यहाँ तक कि कभी तहबंद ऊपर आती तो ऐसा लगता कि जमीन पर पूरी रोशनी छाई हुई है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तलवे ऐसे थे कि सहाबा कहते हैं वो चांद के कटे हुए टुकड़ों की तरह थे। आला हजरत ने भी तो फरमाया है, दिल करो ठंडा मेरा वो कफे पाक। कफे पाक इसको कहते हैं पैर के नीचे वाले हिस्से को, कफे पा चांद जैसा था हुजूर का। आला हजरत ने यही तो तमन्ना की, दिल करो ठंडा मेरा वो कफे पा चांद सा, सीने पे रख दो जरा तुम पे करोड़ों दुरूद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तलवे मुबारक, उसके बाद हुजूर का कद मुबारक कैसा था, निहायत लंबा नहीं और ना ही निहायत ही पस्त कद, लेकिन इतना जरूर था के हजार सहाबा में भी खड़े होते तो हुजूर ही नजर आते थे, हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही नजर आते। अब जब अमामा मुबारका मेरे आका पहनते थे, सहाबा फरमाते हैं ऐसा लगता था कि कोई दुनिया का बादशाह इससे बड़ा हो ही नहीं सकता। वो अमामे में वकार था और जब चलते थे तो सारी इज्जत हुजूर के साथ चलती थी। और इस कदर अंदाज आपका नरम था कि ऐसा लगता कि जमीन आपके कदमों को खुद लपेट रही है। हुजूर
पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नरम लहजे में बात भी करते और नरम अंदाज में चलते भी थे। आपके चलने का अंदाज सहाबा ने लिखा। इतना ही नहीं, सहाबा वही तो हकीके आशिक रसूल थे। उन्होंने हुजूर की दाढ़ी मुबारक में कितने बाल सफेद हुए ये तक भी लिखा है। 14 बाल हुजूर के अखीर उम्र में 63 साल की उम्र में सफेद हुए थे। सहाबा ने यह भी लिखा है। वो क्या क्या देखते थे सहाबा। आज लोग कहते हैं नमाज में उनका ख्याल आने से नमाज टूट जाएगी। जालिमो तुम्हें पता नहीं, एक सहाबी से किसी ने पूछा रसूलुल्लाह जोहर की नमाज में किरत करते थे कि नहीं, जोहर की नमाज में इमाम पढ़ता है कि नहीं पढ़ता, आपको पता चलता है? साहबी से पूछा गया, हुजूर खामोश तो रहते थे लेकिन खुद तिलावत करते थे कि नहीं? वो साहबी कहते नहीं हुजूर, खुद तिलावत तो करते थे। कहा आप क्या करते थे, आप क्या करते थे, आपको कैसे पता चला? वो साहबी कहते हैं मैं तो सफ में हुजूर के चेहरे को ही देखता था। हुजूर की दाढ़ी हिलती थी नमाज में तो मुझे पता चलता कि हुजूर किरत कर रहे हैं। उन सहाबा का तो अकीदा था कि हुजूर के चेहरे को देखना भी आयन इबादत है, हुजूर को देखना भी इबादत है। और तुम कहते हो तसव्वुर आना, हम तो इसी तसव्वुर में नमाजें भी पढ़ते हैं कि मेरे आका आओ के मुद्दत हुई है, तेरी राह में आँखियाँ बिछाते बिछाते। अज़ीज़ाने गिरामी, ये हुजूर का हुलिया मुबारका मैंने तुम्हारे सामने रखा, इसलिए रखा कि जब रात को जाओ आंखें बंद करो तो वो चेहरे जमाले जहाँ आरा तुम्हारे सामने आ जाए। वो अंदाज़ा करो कि वो मसहरी नाज पर, अपने मसनद नाज पर जलवाबार हैं। उनके सर मुबारक पर नहायत खूबसूरत अमामा मौजूद है, उनकी घनी दाढ़ी, उनकी जुल्फें कानों से बाहर आई हुई, हुजूर पाक के चेहरे को, उनके रुखसार को अनार जैसी सुर्खी, उनके लबहाए नाज गुलाब की पंखड़ियों जैसे, उनकी नाक निहायत ही सतवां और खड़ी हुई, उनके भौएं अमिली हुई, उनकी आंखें खुली हुई, उनके अबरू घने और रसूलुल्लाह के दांत चमकदार। जब मेरे आका का यह चेहरा तुम्हारे आंखों के सामने आएगा तो फिर तस्वूर में मजा भी आएगा और तुम यह अंदाज लेकर के बैठोगे कि अब मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरी आंखों के सामने आ चुके, अब इरशाद फरमाएंगे और मैं उनकी बारगाह में यूं अर्ज करूंगा, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। या रसूल अल्लाह, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। या रसूल अल्लाह, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, के रस्ते में हैं जा बजा थाने वाले। आज की रात हम बारगाह मुस्तफा में यही अरीजा पेश करेंगे, आका तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियां खाएं कहां छोड़ के सदका तेरा, एक मैं क्या मेरे इस यहां की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। या रसूल अल्लाह, मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा तेरा। अब सुनियो, इसी अकीदे के साथ उठना, दुनिया में अब कोई हमारा गमगुसार नहीं, कोई हमारा लीडर और कायद ऐसा नहीं जो हमारे दर्दों पर हाथ रख सकता हो और हमारे गम की दास्तान सुन सकता हो, कोई नहीं है। सब तुम्हें इसी तरह से खिलौना बनाकर खेल करके चले जाएंगे। अगर तुम्हारी कोई सुनता है और कोई तुम्हें देता भी है तो वो एक ही जात है। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, कौन देता है देने को, देने वाला है सच्चा, देने वाला है सच्चा, देने वाला है सच्चा। जब हमारा यह अकीदा है तो किसी की जय विजय क्यों पुकारे, क्या गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा, नारे रिसालत, नारे रिसालत, ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक।